gentlemen, welcome to Oppo PUBG Mobile India Series Grand Finals. You guys get to experience the first ever in India. Mick, give yourself a huge round of applause. This is going to be a day you will remember. And welcome, if you're watching this right now, welcome. This is going to be fantastic. This is, by the way, the biggest official PUBG tournament ever in India, so welcome to one of its kind. This is going to be an insane night. Now, how many of you are actually playing PUBG right now? Awesome. Don't watch this. It's better. We got professional players here with us. Most of you might even have gotten notifications on your phone. So welcome, this live stream joined by millions of people. But we've got millions of people here also. I'm going to say millions, okay? They can't see back, so we can say whatever we want. Oh, this is going to be incredible, everybody. We got the top 20 squads from India fighting it off throughout the season to make it to the grand finals. These top 20 squads are absolute professionals. I am going to watch them. And I'm going to take their strategies and play with my cousins throughout the night. By the way, I play PUBG so much, I've spoken to my brothers and cousin sisters who I haven't spoken to in 3 years, only on PUBG, not even on phone call. I am from Kerala, so every time I visit Kerala and I'm flying over it, I'm not looking at it as a Kerala. I'm like, dekh, Sanok aa gaya, nikalte hain. Camp Bravo chalte hain. For the ones who do not know, these top 20 squads will be battling it out to get their hands on a prize pool of rupees 1 crore. My mother, if you're watching this, gaming mein paisa hai maa, bachpan se bolta hai hoon. This is going to be fun. This is going to be incredible. Now, last year we did have the campus championships where the prize pool was 50 lakhs. Now it's gone up to 1 crore. So the stakes are higher. The players are more professional. There are some players who just joined in season 3. But look at the way they are here and look at their dedication to the game. Before we start, can we have a huge round of applause for our lovely sponsors without whom this event wouldn't have been even possible? Please keep it going for Oppo F11 Pro smartphones. That's right, F11 Pro now with 48 megapixel camera that gives a brilliant portrait photo even in low light. Throughout the day, there will be lots given. So are you guys excited to play? Because we're all part of it, we will all be playing. All right, ladies and gentlemen, it's time for us to move on. I'm going to introduce to you our very special guests who are sitting here with us. They are very excitedly going to watch the match just like we are. You'll watch it from there. You'll watch it on your screens. I'll be watching from backstage. It is going to be high adrenaline. So please put your hands together for our lovely special guests who are here. Mr. Charles Wong, the CEO of Oppo India and president of Oppo South Asia. There you go. Keep it going. Mr. Will Yang, CMO Oppo South Asia. That's right. Mr. Winston Wong, head global publishing, Tencent Games. Mr. James Yang, Director, Esports, Tencent Games. Mr. Anish Arvind, General Manager, Tencent India. And Mr. Jayesh Ranjan, Principal of IT, Government of Telangana State. Please give him a round of applause. I would like to thank you and welcome you to the Oppo PUBG Mobile India Series Grand Finals. You met our special guests, we've met you, you've met me. My name is Abish Matthew. Are you ready to meet our stars of the night?
Ladies and gentlemen, I give you the top 20 squats. Top 20 squats of India.
From the souls to the dreamers, you just saw 80 of the best PUBG Mobile players of the country right in front of you, and you're going to be experiencing their fastest and the most fiercest matches they've ever played. If you're excited, I am going to throw it open to the professionals who are going to be telling us about the match strategies. They're going to be telling us about their predictions. Let me give it to our lovely analysts. Take it away. दोस्तों आप सभी का स्वागत है PUBG Mobile India Series 2019 के ग्रैंड फिनाले में, brought to you by Oppo. And इस मौके पे मैं सबसे पहले आप लोग को अपने से अवगत कराऊंगा. मेरा नाम है वागीश अनोन भान और आज यहाँ पे GMC बाली होगी इंडोर स्टेडियम में ये ग्रैंड फिनाले खेला जा रहा है. तो बिफोर वी मूव ऑन टू एनी अदर थिंग, इफ यू आर इन हैदराबाद, अगर आप यहाँ पे इस शहर में मौजूद हैं और आप एक घर में बैठ के देख रहे हैं, तो सर कोई फायदा नहीं है, असली मजा यहाँ है. और उसी के साथ साथ मैं आपका इंट्रोडक्शन कराऊंगा मेरे साथ जो मेरे को एनालिस्ट्स और को कास्टर्स हैं, द रॉनी और K18, आप दोनों का स्वागत है इस ग्रैंड फिनाले में. तो K18 आपसे शुरुआत करते हैं, प्लीज कुछ बताएं हमारी ऑडियंस को इस टूर्नामेंट के बारे में. टूर्नामेंट ये एक टाइप का क्लब ओपन टाइप का टूर्नामेंट था, लाइक कोई भी एज रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी. जैसे लास्ट ईयर हमारे कैंपस चैंपियनशिप में लाइक रिस्ट्रिक्शंस थी कि कॉलेज स्टूडेंट ही खेल सकते हैं, बट इन दिस दे हैव गिव देम लायबिलिटी टू put those 30-year-old guy plus those 15-year or 16-18-year-old guys who's like going in school is. So wo log apne like squad build karke apne aap khel sakte hain yahan pe, like club open, like no age restrictions. Bilkul to ha Ronnie aap kuch bol rahe the, hum keh rahe the hum maze lene aaye hain. Ha bilkul Ronnie maze lene aaye ho K18 jo hai games dekh ke unko breakdown karne ke liye. लेकिन अभी हमारे पास जो स्केड्यूल है आज के दिन का, लेट्स हम लोग देखते हैं स्क्रीन पे क्या स्केड्यूल है. पांच मैच, जैसा कि मैंने पहले कहा था दोस्तों, पांच मैच खेले जाएंगे. रैंगल टीपीपी थर्ड पर्सन व्यू पे है, सैनहॉक सेकंड मैप है थर्ड पर्सन व्यू पे, रैंगल फर्स्ट पर्सन व्यू पे थर्ड मैच है, सैनहॉक फोर्थ मैच जो है फर्स्ट पर्सन पे, और फाइनल मैच रैंगल थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव पे खेला जाएगा. ये पांच मैच डिसाइड करेंगे कि यहाँ पे जो 20 धुरंधर टीमें आई हैं, इनमें से आज कौन फाइनली फर्स्ट होके जाएगा. याद रखिए यहाँ पे जो प्राइज है 1 करोड़ का टोटल प्राइज पूल मनी है, और साथ ही साथ देखा जाए ये 1 करोड़ प्राइज पूल जो है ये ब्रेकडाउन होगा फॉर द फर्स्ट टॉप 10 टीम्स. इसके बारे में आपको और डिटेल में जानकारी देंगे, लेकिन सबसे पहले हम बढ़ते हैं रॉनी की तरफ. रॉनी आप कुछ कहना चाह रहे थे? भूल गया मैं. बिल्कुल यार, जब कहना होता है तुम कहने, तुम लोग देते नहीं हो यार, ये गलत बात है यार. देखो यार, देखो हम मनोरंजन वाले आदमी है, और ये तो बाबा कुछ अलग ही दुनिया में है. ये तो बाबा, ये इसको तुम पूछोगे ना कितने गोली लगता है, ये बोलेगा गोली इतना अंदर गया. अरे सानों का घास नाप क्या है ये बंदा, बोलता है इतना बड़ा घास सानों में बोला था कि नहीं इसमें. बट बट सुनो, कुछ भी हो आज पूरे लाइक हमारे तीनों में से जो एक चीज नोट करने वाले, दोस्त ब्लैक शेड्स. हाँ मतलब मैं आजकल का स्टाइल है इंडोर सनग्लासेस. नहीं यार देखो, अपना स्वैग इम्पोर्टेंट है मैच में. देखो यार इधर तो ये लोग स्वैग दिखाने वाले हैं, अपना भी इम्पोर्टेंट है यार भाई. तो यार सबसे पहले तुम सभी का वेलकम वंस अगेन. ये भाई पब्लिक जो चिल्ला रही है ना, इधर जो पब्लिक चिल्ला रही है, और तुम लोग जो घर बैठे हो, आओ ये आवाज चैट में होना मांगता है. ये आवाज चैट में लाओ, चैट में. हैदराबाद में जो भी हो बॉयज, इफ यू आर स्टिल वेटिंग, लाइक यहाँ पे सीट्स नहीं मिलेगी, बट स्टिल यहाँ पे फ्री एंट्री, फ्री है, पैसा पे टेंशन नहीं, फ्री आ जाओ बैठो अपना ही घर है. तो उसके बाद चूंकि जैसा कि रॉनी ने बता दिया फ्री एंट्री है, आप लोग आ सकते हैं, लेकिन आप हमारे साथ और भी तरीके से जुड़ सकते हैं, लेकिन वो तरीके मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा. अभी हम लोग बढ़ते हैं, हमारे पास कुछ टीम इंटरव्यूज हैं जो हमारे टेंसेंट की टीम ने और पूरे ब्रॉडकास्ट टीम ने लिए हैं, तो देखते हैं थोड़ा रूबरू होते हैं इन टीम से. My name is Ayan. I am from Delhi. I play from Team Too Easy. My in-game name is Rebel. My name is Siddesh. I play from Team Too Easy 4 and I am from Mumbai. My name is Akash Anandangaone. My clan name is Too Easy 4.
My in-game nick is Too Easy for Akash. I'm from Mumbai. My name is Biplav Gaikwad. I'm from Pune. I play from Team Too Easy 4 and my in-game nick is Too Easy for Biplav. I'm the captain in Team Too Easy 4. I give the calls in the close range matters, but the in-game leader is Akash. The sniper is Rebel and Biplav is an all-rounder player. We have a coordination like we play as a team, but we are like separated like duo players. Means me and Akash are one team, form one team, and Biplav and Rebel are one team. So we gather the information from all the map. So we spot the players and we kill them. It's easy. Whenever we see enemy or we see the map from where the fires are coming, so we spot them before they spot us. That's why we have the most highest skill in game. We must be very careful while taking the calls, where to push, from where to rush. They play very well and they take very well TPP, because this game is all about TPP. You must spot your enemy before they spot you. We are like rush players, but in that scenes of tournaments, we have to play like TPP game. We rely on each other at that crucial moment, because everyone in our team is a clutch player and we trust each other. That's why we form as a team. If we are like all dead, Biplav has a skill to clutch it 1v4. We trust him a lot. Things like he's very logical with the movement. Whatever he take the steps, he will minutely move and he will take the TPP. And then he will calculate the player's positions and then he will rush on them. I would prefer SMG suppressor because it's easy to control recoil and it has a great fire rate. अगर शॉटगन भी मिलती है तो मैं ज़्यादा रश नहीं करूँगा, उसको आने दूंगा, मेरे टीपीपी लेके उसको वन बुलेट में नॉक कर सकता हूँ। मैं M4 को फ्लैश हेडर लगा के यूज़ करता हूँ मोस्ट ऑफ तो लास्ट सर्कल में। आई जस्ट यूज़ ग्रोज़ा विद अ सप्रेसर। टीम INF स्पॉट में आ गए, एम में आ गए तो ठोक देंगे। 2 इजी 4 टीम 2 इजी 4 Hi, my name is Anga Singh Chahal and my in-game name is The Experiment and I'm from Chandigarh. Hey, my name is Rahul, my in-game name is Noah and I'm from Delhi. And you got to listen to one another. If at times you can take the kill and you know that the kills are important and they're going to get you points, you should take the kills. So I think it's a combination of the two. You have to kill and you have to keep your positioning in mind. Soul and the Dreamers usually go to the Georgiopol. We prefer Georgiopol because we can take container fights easily. It's not just the plane path. I mean, it's not just that if the plane is flying over Georgiopol, we'd prefer it. Even if it isn't, we're willing to take our cars from certain garages and drive down to Georgiopol. Glide all the way. All the way. Or glide. If I have to call someone out, I'm going to call Mortal out. If you can come to Georgiopol, I think you are going to die. Ooh. Fight will not last long than 4 minutes, I would say. I think Sanok is for close combat. I personally like aggressive gameplay. That's why I like Sanok best. But for snipers, Miramar, he likes the Miramar best. I love classic Iran. An IGL should be calm and give calls to the teammates on what to do. And what our role is to trust his calls. We should trust our IGL. Like if he's giving a call, we should trust his call. Nova does brilliant in intense situations, and he's very good at, you know, multiple targets, close range. I don't think you can get better than this guy. Iconic is one of those guys who is super patient and he can literally wear the enemy down. Eco over here, he's a jack of all trades, to be honest. Some plays that he does, like, how did you even think of that? If I get the Orm, I just, you know, it's like I go into Super Saiyan mode or something. Orm like for him is an AR. My favorite gun would be Uzi. Vector, close range. I've had multiple situations when the guy had more health than me and everything, and I only had a Vector and 10 HP and I owned him right to his face. So like, I like the Vector a lot. I would like to face the Beast Squad. Well, because we haven't really seen them put up fighters yet. If Mortal is knocked out in their squad, the squad is done. Iconic to Legendary! Alright, so dosto, hum wapas aa chuke hain analyst desk pe aur sama bilkul बन चुका है, लेकिन इससे पहले कि हम गेम की तरफ प्रस्थान करें, सबसे पहले कुछ स्टैट्स को हम कुछ स्टैट्स पे गौरतलब फरमाते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं हम पॉइंट्स डिस्ट्रीब्यूशन पे, किस प्रकार से ये पॉइंट्स बांटे जाएंगे। तो जैसा कि हम देख सकते हैं, जो फर्स्ट प्लेस में आएगी टीम उनको नवाजा जाएगा 500 पॉइंट्स से, जहां तक कि जो 20th पोजीशन पे आएंगी, जो लास्ट आएगी, उनको 70 पॉइंट्स मिलेंगे। तो यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि
कोई भी 20 टीमें से कोई भी टीम जो है खाली हाथ कोई भी मैच से नहीं निकलेगी. सो इट इज इम्पेरेटिव, जरूरी नहीं है कि आपने सारे मैच जीतने हैं. हो सकता है कि आप कुछ मैचेस में जो है बॉटम रंग से अपर रंग में जा सकते हैं, पॉसिबिलिटी बिल्कुल ही अतः एंडलेस है. लेकिन अब यहाँ पे अगर हम प्राइजेस की बात करें जो किस तरह से उनको नवाजा जाएगा, तो फर्स्ट पोजीशन है 1 करोड़ प्राइस पूल में से फर्स्ट पोजीशन को मिलेंगे 30 लाख नकद रुपए. और वहां पे ही बात खत्म नहीं होती, वहां पे सेकंड प्लेस पे 10 लाख पे रुपए पे बात आ जाती है, फिर 5 लाख, 2 लाख, 1 लाख 50,000, 1 लाख, 80,000, 70,000, 50,000. 9th और 10th प्लेस की टीम्स को मिलेंगे 50,000 नकद रुपए एच. और उसके बाद सिर्फ यहाँ पे बात खत्म होती है, 20 टीम में से 10 को नवाजा जाएगा. लेकिन उसके अलावा हमारे पास कुछ स्पेशल प्राइजेस भी हैं, जैसा कि अपनी स्क्रीन पे अभी हम देख सकते हैं. एक्सटर्मिनेटर कैटेगरी की प्राइस में 50,000 रुपए मिलेंगे जिस स्क्वाड को मैक्सिमम किल्स मिलेंगे. हीलर्स द मैक्सिमम नंबर ऑफ वाइज जिस स्क्वाड के पास रहेंगे उसको 50,000 रुपए का नकद प्राइज मिलेगा. रिडीमर अवार्डेड टू द प्लेयर विद द हाईएस्ट हेल्थ रिस्टोर, जिसने ज्यादा हेल्थ रिस्टोर करवाई उसको 50,000 रुपए का पुरस्कार मिला जाएगा. लेकिन उसके बाद लोन रेंजर 50,000 रुपए का फिर से एक और प्राइस. सारे प्राइस 50,000 रुपए के. मैं आपको कैटेगरी और अवार्ड बता देता हूँ. लोन रेंजर अवार्डेड टू द प्लेयर फॉर मैक्सिमम किल्स इन वन लॉबी, तो ये किसी सोलो प्लेयर ने सबसे ज्यादा मैक्स फ्रैग्स लिए हैं उनके लिए है. फिर उसके बाद रैम्पेज फ्रीक awarded to the players with the maximum survival time. तो basically बात वहीं पे होती है कि आप आखिर तक अगर जिंदा जीवित रहे तो ये प्राइज आपका है. और फाइनली सबसे मोस्ट रिकॉग्नाइजेबल प्राइज MVP, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, awarded to the player with the maximum MVP. तो जहां तक हम देख सकते हैं दोस्तों, ये स्पेशल प्राइजेस भी क्लियर हो गए हैं. सो उसके बाद अब हम गौरतलब फरमाते हैं जो 20 टीमें जो फाइनलिस्ट आए हैं यहाँ पे उन पे. टीम इन्फिनिटी, टू इजी, फोर, एरो, बैक फ्रॉम सेवर्नी, द पनिशर्स, मैक्सिमस, अल्फा, इमॉर्टल्स, सोल. नाउ इस पर्टिकुलर जो मैचअप में हम देख सकते हैं टीम टू इजी जो है इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट टीम्स, बिकॉज उन्होंने पबजी जब रिलीज हुआ था ऑन PC तब से उनका ये जर्नी चल रहा है. जहां तक कि सोल की बात करें, हैदराबाद में उनको काफी ज्यादा प्रोत्साहन मिल रहा है जनता से. और भी हमारे पास टीम्स, जैसे हम देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं तो बाकी की जो टीम्स हैं हम उन पर भी गौर फरमाते हैं. तो जैसा कि हमने देखा ये 8 टीमें हो गई हैं. अब इसके बाद हमारे पास ये 6 टीम और हैं. ऑक्सीजन, अल्फा, नो मर्सी, स्ले, गॉड्स रेन, टीम फायर फ्रॉस्ट और द ड्रीमर्स. द ड्रीमर्स आप लोगों ने शायद से पहले भी देखा होगा, उनके साथ थोड़ा वार्तालाप की थी ब्रॉडकास्ट टीम ने, उनको थोड़ा जानने समझने की कोशिश की थी. और भी टीम्स हैं जैसा कि मैंने बोला 20 टीम्स हैं, तो आप बाकी की टीम से भी हम गौर फरमाते हैं. जैसा कि हम देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे NSD द बी स्क्वाड, स्क्वाड 99, फंकी मंकी, BSUD एंड RIP ऑफिशियल. नाउ जो है BSUD भी इनको भी काफी प्रोत्साहन मिली है इनके पीछे. इनफैक्ट इनके हमारे पास कुछ इंटरव्यूज हैं जो कि जब आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि ये लोग बिल्कुल फुल प्रिपेयर होके आए. लेकिन अब यहाँ पे हम बढ़ते हैं बाकी की टीम्स की तरफ जो कि यहाँ पे मौजूद थी और क्वालिफाई नहीं कर पाई. सैडली उनके लिए जो है फिर से एक और मौका आएगा अगले साल. लेकिन इस साल इंडिया सीरीज 2019 PUBG मोबाइल ब्रॉट टू यू बाय ओप्पो जो है यहाँ पे ये जो 20 टीम अब आ चुकी हैं, मैं आपको कुछ और जानकारियां दूंगा. 5,75,000 लोगों में से फाइनली आज ये 20 स्क्वाड आए हैं. ये 80 लोग आए हैं यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे 4 लाख गेम खेले गए हैं. ये बस मैंने अभी आंकड़ों की बात कर रहा हूँ, इसीलिए मैंने आप लोग को इसमें इन्वॉल्व नहीं किया, बिकॉज मुझे पता है रॉनी को आंकड़े पसंद नहीं. रॉनी डज नॉट लाइक नंबर. रॉनी, आई लव नंबर्स, व्हाट डू यू मीन बाय दैट? सो प्लीज टेल अस योर नंबर. यू आर डिसरिस्पेक्टिंग मी माय फ्रेंड. वेरी बैड. तो उसके अलावा हम थोड़ा अब वार्तालाप करते हैं. जैसा कि हम बात करते हैं K18 रॉनी, ये बात कल से हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं, आज फाइनली द कैट इज आउट ऑफ द बैग. जो 5 मैप खेले जाएंगे यहाँ पे सैनहॉक का बहुत ही ज्यादा बड़ा योगदान रहेगा, जो भी टीम होगी बढ़िया खेलने वाली उनको जिताने में. क्योंकि इस मैप पे सबसे ज्यादा लोग कीड़ा करते हैं, जैसा कि यहाँ पे स्लैंग में बोला, सबसे ज्यादा लोग कीड़ा सैनहॉक में करते हैं. आपको दूर से भी नहीं मालूम पड़ेगा कब कौन आके कहाँ चला गया. K18 मैं आपसे शुरुआत करूंगा. सबसे पहली बात आती है सैनहॉक की. तो सैनहॉक इज नॉट ऑल अबाउट द TPP, द FPP पर्सपेक्टिव इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, बिकॉज FPP में आपको एंगल्स बना के रखने पड़ते हैं. आपके जो स्क्वाड मेंबर्स हैं
यू हैव टू मेक एंगल्स. लाइक अगर कोई बंदा नॉर्थ में कवर कर रहा है तो अगर कोई बंदे को बोलना पड़ेगा आप साउथ पे देखो. प्लस टीपीपी यहाँ पे सबसे ज्यादा डिफिकल्ट मैप, लाइक एक थर्ड पर्सन जिसे आप कहते हो, सबसे ज्यादा डिफिकल्ट रहता है वो इस पूरे सनहॉक मैप में, बिकॉज आपको नहीं पता है कि उस रॉक के पीछे कौन है जो आपको देख पा रहा है उस एंगल से. प्लस आप जैसे उस एंगल से गो थ्रू करोगे मतलब पूरा स्क्वाड आपके सामने घास के सामने लेटा पड़ा हो. सो दैट इज ऑल्सो अ मेन इंपॉर्टेंट थिंग टू नोट डाउन फ्रॉम ऑल दिस. एंड मेरे ख्याल से ये सारे लोग जो भी प्लेयर्स आपको बिहाइंड द स्टेज आपको दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे, सारे के सारे वेल प्रिपेयर्ड हैं. लास्ट डे हम लोग यहाँ पे स्टेडियम पे आए थे, दे वर ऑल्सो फुल पैक्ड यहाँ पे. उन लोगों ने फोन में प्रैक्टिस करी एंड दे नो वट काइंड ऑफ स्पॉट दे हैव टू ब्रिंग आउट टुमारो. लाइक आज जो भी फिनाले चल रहा है हमारा, तो रॉनी यहाँ पे उससे मेरा एक क्वेश्चन है, सनहॉक में सबसे बुरी चीज़ क्या लगती है सनहॉक में? ऐसा मैं चल रहा हूँ, मैं घूम रहा हूँ, मैंने गन उठाया, हेलमेट उठाया, नेड उठाया, फर्स्ट एड उठाया, बंदूक उठाया, ओम लिया, मैं मस्त मजे में चल रहा हूँ, भाग रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ, उधर एक लड़का है, वहाँ भी है, यहाँ भी है. नहीं ये तो इसको तो मार दूंगा पहले, वो बेशरम उधर लेटा है भाई, कहां से मार के चले समझ में नहीं आता भाई, किधर भी लेटे होते यार. बट यहां पर क्या फर्स्ट पर्सन थर्ड पर्सन क्या चल रहा है? फर्स्ट पर्सन अभी फर्स्ट पर्सन भी होगा, सैनोक में थर्ड पर्सन भी होगा, तो सैनोक का जो फर्स्ट पर्सन है उसमें वी कैन सी समथिंग, बट आई डोंट थिंक सो कि इन लोग इतने साफ बन के खेलेंगे यार. दीज आर द फाइनलिस्ट यार, इन लोग ऐसे नहीं करेंगे. बट देखना तो ये है कि भाई फाइट बूट कैंप सानोक में कौन उतरे, हॉट ड्रॉप एक्साइटेड हो क्या? हॉट ड्रॉप्स कहां पे, लाइक प्लेयर्स बूट कैंप उतरेंगे नहीं उतरेंगे? आई वांट टू सी बूट कैंप, मुझे बाकी मैच दे, मुझे बाकी जगह देखना ही नहीं, मुझे पैराडाइज नहीं है, हाथ में नहीं है, कुछ भी नहीं है. क्या पैराडाइज कुछ नहीं है, बूट कैंप जाओ ना तो बात ही मत करो, बूट कैंप ओनली. जो भी जाएगा वो मेरी टीम फेवरेट होगी, जो बूट कैंप जाएगा भाई मैं मेरी टीम फेवरेट होगी, मैं उसको सपोर्ट करूंगा, मैं चिल्लाऊंगा स्टेडियम में उसका नाम, जो भी बूट कैंप जाएगा मैं चिल्लाऊंगा, मैं ये माइक दूर के चिल्लाऊंगा ताकि तुम्हारे कान ना बजे इस टीम पे. Actually, मैं चिल्लाऊंगा उसका नाम, मजा आएगा. नहीं मैं सुन रहा हूँ, मैं प्लीज कंटिन्यू, मैं सुन रहा हूँ, मैं मेरे को मजे आ रहे हैं, मजे ले रहा हूँ. क्या चल रहा है? अच्छा मारा मारी कर, अच्छा नहीं कौन है ये लोग, कौन है? अच्छा मारा मारी कर रहे हो, अच्छा मारो अच्छा मजा आएगा. तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं गेम. तो यार जो मैच है शुरू होने वाला है, बिल्कुल शुरू होने वाला है, एरेंगल में होगा, 3 मिनट में, एक्चुअली अभी एरेंगल में होगा, क्या बोला, 3 मिनट में होगा. द मोस्ट फेवरेट मैप ऑफ लाइक एवरी इंडियन प्लेयर, एरेंगल बिल्कुल टीपीपी में एरेंगल खेला जाएगा. लेकिन अभी थोड़ा सा हम बात करते हैं कुछ बढ़िया चीज के बारे में, जो अवार्ड्स हैं जो कि बेस्ट टीम्स हैं उनको ओप्पो F11 प्रो फोन गिफ्ट किया जाएगा. अब ये फोन क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा व्हाई दिस फोन इज सो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. इफ यू आर, अगर आप लोगों को फोटो है तस्वीरें खींचने का शौक है, तो इसमें एक 48 मेगापिक्सल का लो लाइट कैमरा है जहां पे आपको एब्सोल्यूट क्लियर कट फोटो मिलेगी, दैट टू विद रेड टेक्नोलॉजी. उसके अलावा ये फोन VOOC 3.0 की टेक्नोलॉजी लेस है, इसका मतलब है कि आपको 14% ज्यादा बैटरी आउटपुट मिलता है. यानी अगर आप पबजी के शौकीन हैं और आपके पास बैटरी कम है, घबराइए मत, आप एब्सोल्युटली खेल सकते हैं आराम से. साथ ही साथ सबसे बेहतरीन बात जो आपने सबसे पहले बोली थी आज ये टूर्नामेंट शुरू होने से पहले, जब पबजी पीसी से आप ट्रांसमाइग्रेट हुए थे पबजी मोबाइल पे, ग्राफिक्स, ये फोन इसमें हाइपर बूस्ट टेक्नोलॉजी है जो कि आपके फोन के आउटपुट को उतना ही और बेहतरीन बनाती है. तो एब्सोल्युटली इफ यू आर अ गेमिंग फ्रीक, अगर आपको तस्वीरें खींचने का शौक है, अगर आपको गेम खेलने का शौक है, दिस इज द फोन यू कैन नॉट यू कैन नेवर एवर एवर इसमें थोड़े और कलर दिखाओ. मैं नहीं दे रहा हूँ सर, मैं नहीं दे रहा हूँ ये, लेकिन ये फोन जो है ये आप मिस नहीं कर सकते हैं, ओप्पो F11 प्रो. एंड इनफैक्ट बढ़ते हैं गेम की तरफ. तो एरेंगल, तो KT में पहला मैच है KT में. सबसे पहले आपसे शुरू करूंगा, बिकॉज आप प्रो खेलते भी हैं, यू आर अ प्रो प्लेयर ऑल्सो, यू बिलोंग टू अ टीम, आपसे जानकारी लूंगा यूजली टीम्स की क्या स्ट्रेटजीज रहती है एरेंगल. व्हेन इट कम्स टू पबजी, सबसे पहला मैप जो याद में आता है और जो सबसे पहले किसी भी प्लेयर के माउथ पे रहता है एरेंगल, क्योंकि सबसे ज्यादा टाइम लेके कोई मैप बनाया गया वो है एरेंगल. एक्चुअली द फर्स्ट मैप ऑफ पबजी एवर, और अगर पबजी की बात करो एरेंगल ना आए तो भाई पबजी नहीं होती है एक्चुअली. और हमारा जो सनहॉक मैप है वो बहुत बहुत जल्दी लाइक छोटे टाइम ऑफ स्पैन में बनाया गया था, बट जो एरेंगल मैप है बहुत ज्यादा टाइम था. लाइक पबजी पीसी में हमारे पास उसके कुछ ऑब्जर्वेशन थी जो उसमें कुछ ट्वीक करके जो हमारे पबजी मोबाइल ग्राफिक्स में बनाए, लाइक कुछ कुछ
बिल्डिंग्स में कुछ कंपाउंड में वो डोर नहीं, कुछ विंडो देखने को नहीं मिलेगी आप लोगों को जो बट जो लोग इतना ज्यादा वाकिफ है एरेंगल के साथ, दे लिटरली नो एवरीथिंग। अभी पबजी में आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, जब भी आपको एग्जाम्पल आप स्कूल के आसपास भाग रहे हो, आपको एक कार का एक शॉट आया आपके पास, तो आपको पता होना चाहिए कि शॉट इस तरफ से आया तो कहां पर देखना है। अगर आपके पास एक AW और आपको पता नहीं बंदा कहां से मार रहा है, तो आपको एक M16 वाला बंदा भी खत्म करके चले जाएगा। एक्चुअली यहां पे मैं एक और पॉइंट डाउन करूंगा, यहां पे एक जैसे पोचिंग की हमारी 3 स्टोरीज बिल्डिंग है, वो सबसे ज्यादा लाइक अगर एक स्क्वाड गिरे और एक ट्रिपल स्टोरी में बैठ के बंदा स्टिमुलेट करे की कहाँ कहाँ पे बंदे है, स्काउट करो, तो ट्रिपल स्टोरी से पूरा पोचिंग की सारे कंपाउंड यू कैन ऑपरेट कि यहाँ पे एक बंदा ऊपर बैठा हुआ है, बोल रहा है कि अपने स्क्वाड को कि यहाँ से फ्लैंक करो, गो विद द राइट फ्लैंक, गो फॉर द राइट। इसी ज्यादा होता है इन नोवो रेपनॉय एंड जॉर्जपुल क्रेट्स, वहाँ पे जो बड़े वाले क्रेन्स होते हैं, अगर आपका टीम में टॉवर्स रहते हैं बेसिकली क्रेन्स, जितनी एडवांटेज आपके टीम के पास है वो ऑलमोस्ट किसी और टीम, क्योंकि उसके पास एक गॉड आई भाई, वो ऊपर से देख रहा है जो हम लोग स्पेक्टेट करते हैं, वो कर रहा है, ही नोज कौन बंदा कहा, वो अपने टीम को बता सकता है कि भाई आगे से राइट आगे से लेफ्ट, ऐसा मैं बोलता हूँ। प्लस एक्चुअली जो पोचिंग की मैंने बात छेड़ी, जो ट्रिपल स्टोरी बिल्डिंग, वहाँ पे बहुत सारे प्रो प्लेयर्स, अभी बात करते हैं यहाँ पे कहाँ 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 से, जैसे एक ट्रिपल स्टोरी में आप लोग एंटर करें, आपको पता है कि ये विंडो से मार सकते हैं, ये डोर से मार सकता हूँ, इदरवाइज ऊपर जाके विंडो से, बट व्हाट प्रो प्लेयर्स डू, जो स्टेयर से जाके एक छोटी सी विंडो रहती है वहाँ का भी वो एंगल यूज करते हैं, लाइक टू गो ऑन द कवर, पीक डाउन एंड लाइक यूज दैट एज अ कवर एंड यूज दैट एज अ लाइक ऑफेंसिव वे में, अगर आपको यूज करने के लिए वहाँ से देख रहे हो प्लेयर आ रहा है, कुछ प्री फायर करो एंड वापस यू कैन गो फ्रॉम द स्टेयर्स एंड फर्स्ट फ्लोर आप जाके रुक सकते हो। मैप का पूरा बखूबी यूटिलाइजेशन जो है वो इन 20 की 20 टीम्स को पता है कैसे करना है, कैसे करना है। तो एसेंशियली देखा जाए तो एरेंगल जो मैप है थर्ड पर्सन व्यू में, इस पर्टिकुलर मैप पे इन 20 टीमों के लिए थर्ड पर्सन व्यू इज एन एब्सोल्यूट फेयर गेम, बिकॉज हर किसी को पता है कि ये काउंटर, अगर ये बंदा ये कर रहा है तो उसकी काउंटर स्ट्रेटजी ये है, इसका प्रतिबिंब स्ट्रेटजी ऐसे, मतलब इसका प्रतिबिंब है वो, मतलब इट्स अ मिरर इमेज कि अगर उसने ये किया है तो मैं एग्जैक्टली अब ये करूंगा अपनी टीम के साथ। प्लस एक और चीज मैं यहाँ पे नोट डाउन कराना चाहूंगा कि एरेंगल की बात रही तो सबसे पहले कोई चीज कोई प्लेयर करता है मैच में घुसने से पहले कि कहाँ पे ड्रॉप करना है, सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है, और इन टूर्नामेंट्स में यू कांट गो फॉर द हॉट ड्रॉप्स, आप कहाँ ड्रॉप करते हैं जब आप एरेंगल खेलते हैं। Usually. मेरा पर्सनल अगर मोस्ट फेवरेट जॉर्जपोल, नोवो कंटेनर्स, या तो फिर लाइक सेंट्रल में रहा तो लाइक पूछेंगे, लाइक अगर वो बिल्कुल डायगोनली गया तो वो 3 मेजर सिटीज है जहाँ पे मैं जाना पसंद करता हूँ, बिकॉज मोस्ट फेवरेबली अगर नॉर्थ साइड गया तो जॉर्जपोल पड़ेगा सर्कल, सेंटर में तो ऑब्वियसली पोचिंगी, बिकॉज पोचिंगी एक ऐसा सिटी है जहाँ पे थर्ड फोर्थ फेज तक आपके पास जोन रहेगा ही रहेगा, एंड यू ऑलरेडी है जैसे इंडिया के जो मतलब सेंटर नहीं है बट जो कैपिटल है जो है दिल है, इंडिया का कैपिटल दिल्ली, वैसे जैसे की बात करें अगर सबसे इंटरेस्टिंग चीजों की, सबसे इंटरेस्टिंग होने वाले हॉट ड्रॉप जो मेरा पर्सनल फेवरेट है यार, जैसे कि मैंने पहले कहा था कि देखना है कि हॉट ड्रॉप्स कौन करता है, दैट्स द मोस्ट रिस्की थिंग, इट्स लाइक हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, यू कैन नॉट डू एनीथिंग एल्स, अगर आपको गन्स मिल गए इट्स नसीब, इट्स लाइक वन मिला वन शॉट, लक गन मिला सब कुछ मिला, आपकी टीम ने पूरा सब कुछ सिक्योर कर, छोड़ दी उसको छोड़ दी, हाँ। बेसरम नीचे कितना छोड़ो, तो अगर मिल जाए आपके पास तो आपके पास जो एडवांटेजेस होती है, और अगर कोई हॉट ड्रॉप पे आया नहीं, इमेजिन मिलिट्री बेस सो मच लूट, कोई नहीं प्लेयर आपको मिल जाती है एक्चुअली, गारंटीड प्लेयर्स है, प्लेयर नोवो पे मिलिट्री पे पोचिंग में आपको यूजुअली प्लेयर नहीं वहां पे होती नहीं है स्पॉन, और जॉर्जपोल कंटेनर्स। अच्छा आई हैव वन क्वेश्चन, आई एम सॉरी इंटरप्ट यू, आई हैव वन क्वेश्चन, मैं रिसेंटली स्पॉन आइलैंड पे बहुत जाता हूँ। अरे यार ये बंदा कोई टीम स्पॉन आइलैंड बोट लेके जाने वाला है, अगर गया देयर इज अ गारंटीड फ्लेयर गन फॉर यू, वन गारंटी। वहां पे पता है क्या करता है बंदा, वहां पे जाके कार मंगवाता है, एक्चुअली वहां से कार से आता नहीं है, बोट से आता है। बिल्कुल दोस्तों, मैच वन शुरू होने वाला है, तो बढ़ते हैं यहाँ पे इस मैच फाइव की दैट स्पॉन आइलैंड स्टार्ट कर रहे हैं, स्पॉन आइलैंड से देयर इज सो मच, एंड यू कैन सी दैट फर्स्ट एनिवर्सरी
first anniversary ever for PUBG Mobile. Pehla saal yahan pe PUBG Mobile ka complete hai. Happy birthday PUBG Mobile. And yahan pe humare ko crates wagaira dekhne ko mile jo hamari upar se jo airdrops aayenge wo bhi anniversary theme based hi rahenge. So yahan pe jo plane hai, plane start ho raha hai Novo Repnoi se. He actually jo same flight path jo aaya tha exhibition match mein, it's exactly opposite hai. Ye ulta ja raha hai, start ho raha hai from Novo Repnoi and ends in Georgopol to Sarki. Sol ka squad obviously Georgopol jayega because maine bahut zyada read kara hua hai and jaise maine pehle bola Novo Pushing and Georgopol, those are the like major cities. He has done a lot of research inside the match. Isne tune bahut research kiya match. Mere ko pata rahega kaun si team FF ki team jayegi yahan pe tumhari Novo mein. Actually they have dropped down over there. INF ka spot jayega wahan pe. Tu khel le wagaira aur Georgopol tumhara. Tu bhi khel le sabko maar de pakadiye. Na bhai ji na. Na bhai ji na apan ko commentary karni hai apan log. Yaar final match aaram se chill marenge. Chill marne baithe hum log. Aur ye oh bhai Novo Repnoi. Novo Repnoi mein kitne log hai dekh. Char squad to mere ko yahan se dikh rahe hai jo color base mein dikhte hain. Squad Novo crates mein coaching bhi ja rahe hain. Bhai ye kya hone wala hai yahan par? Aur dekhna dekhte hai ki kopche mein kaun utarta hai yahan par. The mummy ye kya team hai? Are brother. Aur yahan par ye team jo idhar gayi hai FF ka squad jaise maine pehle bola Novo Fire Frost ka squad FFXO hai team Fire Frost, one of our fan favorite. मुझे यहाँ पर आवाज़ से लग रहा है वहाँ पे वो लोग चिल्ला रहे हैं वो लोग like hooting. अभी देखना soul आएगा तो there you can see. Do you have anything to say? और यहाँ पर है team INF. Like anything to say for like particular team की what is your favorite team? Like कौन सी team? मेरी favorite team है बताओ तुम्हारा फेवरेट टीम क्या है और तुम किसके लिए रूट करोगे कौन जीते. और यहाँ पे देर यू कैन सी प्रॉपर नोवो पे भी नहीं, नोवो से जो एक रोड जाती है वहाँ पे भी एक्चुअली दो टीम्स है. जो गैराज हाउस के पास एक नॉर्मल कंपाउंड रहता है वहाँ पे सैक्स की और एक और द नंबर वन टीम यार टीम दो टीम पनिशर्स. ये है टीम द पनिशर्स की टीम है. ये पनिशर्स टीम है कौन सी पनिशर्स टीम फाइव. यप द टीम पनिशर्स बट उन लोगों ने नाम वो एक्चुअली पबजी मोबाइल कुछ भी चलता है ब्रो. आगे यू कैन ऐड एनी टैग इन फ्रंट ऑफ एक सैक्स. उन लोगों को लगा सैक्स इज अ कूल वर्ड दे हैव टीम आईएनएफ. इनके बंदों के पास क्या लूट है. निशंडर बाय द वे उसका नाम है आईएनएफ. बट ये तो अगर तू देखेगा इसके पास ये नोवो क्रेट्स क्या था राइट. कितनी चार टीमें गिरी थी बट एक्चुअली एफएफ का स्क्वाड जो यहाँ पे आई थिंक बहुत लोगों ने फॉल बैक कर लिया. चार टीम्स इट्स अ टूर्नामेंट यू हैव टू सर्वाइव यू हैव टू क्योंकि इट्स द फर्स्ट मैच और आई डोंट सी एनी रीजन कि फर्स्ट मैच में कोई इतना एक्सट्रीम एग्रेसिव रश करके क्यों खेला. बिकॉज यू वांट द पॉइंट तुमको पॉइंट्स चाहिए तुमको लीड लेना है तुमको पॉइंट्स लेके तुमको आगे बढ़ना है तो वो पॉइंट्स के लिए लोग ये करेंगे. बिकॉज़ इन द फर्स्ट मैच ना एट द एंड ऑफ द डे दीस गाइस नो ईच अदर लोग जानते हैं सब बाकी टीम्स कैसे खेलती है बट ये पहला मैच आपके पास समझने के लिए कि कैसे कौन सी टीम किस तरह खेली. बिकॉज दिस इज द ग्रैंड फाइनल्स. आई एम प्रीटी श्योर बहुत सारी टीम्स ने जो भी प्रैक्टिस मैचेस अगर भी हुए हैं उन्होंने कभी अपना रियल स्ट्रेटजी शो आउट नहीं किया है. ये शुरू हुआ है यहाँ पर लोग को देखने मिलेगा अपने अपोजिट टीम्स के स्ट्रेटजीज क्या है ताकि अपन एंड तक और तोड़फोड़ मचा सके. बिल्कुल बिल्कुल. और एक्चुअली यहाँ पे सबसे मेन थिंग ड्रॉपिंग बीएसयूडी का स्क्वाड. जब भी कस्टम्स होते थे बीएसयूडी का स्क्वाड ऑलवेज गोज ऑन दोज नॉर्दर्न साइड ऑफ जो जॉर्जपोल के अपार्टमेंट्स रहते हैं द सिटी यू से फॉर जॉर्जपोल एंड वहाँ पे वो लोग लूट करके निकल रहे हैं वहाँ से. अरे फिर से इसलिए का स्क्वाड वो लोग नोवो के घर पे लूट रहे हैं एंड एक्चुअली देयर यू कैन सी उन लोगों को प्रॉपर एयर भी नहीं मिली है. यहाँ पे ही इज हैविंग दैट एसएमजी यूएमपी मिले उसके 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 जो शोल्डर में वो ऑलरेडी एक एयर ड्रॉप द फर्स्ट एयर ड्रॉप. आवाज क्या है सुन रहे हो ऑडियंस की खुशी फ्लेयर ड्रॉप से क्या है इसमें M249 ओह M249 देखते हैं क्या कोई कुछ पर्सनली गेम के स्टार्टिंग में तो मैं M249 और यहाँ पर भी
Soul Model, and there you can see that crowd chanting for Model. हम लोगों को पता है और there you can see air drop container के ऊपर गिरा बॉस और Model वहाँ पे नेट से नीचे गिरा का वो. तुझे पता है ये जो container ना George Crates जो है ना ये Indians के थोड़ा सा unlucky है पता है. जैसे कि हमने PMS में देखा था हमारी India की team थी उन्होंने यही में आके flare gun मिला चला है flare gun चला गया था ऊपर same issue हुआ था जो Model के साथ जो हमारा TTN वाला squad था वहाँ पे actually but I think इन्होंने निकाल लेंगे these guys are pretty experienced know how to net वो लोग net कर रहे हैं low toss net कर but still नीचे नहीं आ रहा है तो स्टिल नीचे लोगों ने तीन नेड कर लिए और नेड एनिवर्सरी नेड फर्स्ट ईयर PUBG और सबसे पहले ही फ्लेयर ड्रॉप ऐसा निकला सबसे पहला फ्लेयर ड्रॉप इट्स ओके आगे नहीं होगा आगे नहीं होगा यार मुझे लग रहा है पता है यूजुअली हमको जो फ्लेयर गन मिलता है हम लोग ओपन में जाके मारते हैं आई थिंक इट्स नॉट अ गुड आईडिया आइडियल सिचुएशन नॉट अ गुड आईडिया फॉर दीस गाइस प्लेइंग इन अ टूर्नामेंट अगेंस्ट पीपल यू डोंट नो हाउ दे प्ले यू डोंट नो द स्ट्रेटजीज शायद से तुम जाके फ्लेयर गन चला और तुम लूट ही ना पाओ उसको एक्चुअली बिकॉज वहाँ पे उस सिचुएशन ऐसा होता है कि फ्लेयर गन चला रहे हो कम से कम आपके पास एक कवर होना चाहिए हाँ फ्लेयर गन चलाना इंपॉर्टेंट नहीं फ्लेयर गन को लूटना भी इंपॉर्टेंट है फ्लेयर गन लूटने के लिए फ्लेयर ऐसे जगह पे आके ड्रॉप होना चाहिए जहाँ पे आपके पास इनफ कवर हो कि आप उसको आराम से लूट सको एंड देयर यू कैन सी यहाँ पे 70 स्क्वाड 99 यहाँ पे 17 का जो स्क्वाड है यहाँ पे मैट्रिक्स और वो लोग अभी भी जॉर्ज पोल अपार्टमेंट से वो लोग घूम रहे हैं वहाँ पे एक और स्क्वाड था बीएसयूडी का स्क्वाड है यहाँ पे देयर यू कैन सी 18th एंड 17th स्क्वाड दोनों वहीं पे उतरे हैं बट वो लोग फॉल बैक कर चुके हैं यहाँ पे देयर यू कैन सी स्क्वाड 99 दे मस्ट बी फाइंडिंग दोज व्हीकल्स व्हीकल भी एक यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर बनता है बिकॉज टूर्नामेंट्स में यू नीड टू हैव दैट जैसे हमने एग्जीबिशन मैच में देखा फाइनल सर्कल बहुत ज्यादा वाइटल था वहाँ पे ओपन में आपके पास एक व्हीकल बिकॉज उसके टायर बर्स्ट करके आपके पास एक कवर बन सकता है फाइनल सर्वे व्हिच इज वेरी ह्यूज यूज नहीं करते इन एनी कैजुअल गेम्स बट आई थिंक अगर आप जो हमारे ऑडियंस में से बहुत लोग हैं जिन लोग शायद से दे वांट टू बी प्लेयर्स दे वांट टू बी प्लेयर्स इन ई स्पोर्ट्स तो ये एक बहुत ही अच्छा स्ट्रैटेजी आपके पास यूज़ करने के लिए अगर आपके पास कवर ना हो आप गाड़ी को ले आओ गाड़ी के चारों टायर फोड़ दो गाड़ी जमीन पे बैठ जाएगी और गाड़ी बिल्कुल जगह से नहीं हिलेगा सेम चीज हम लोगों ने देखी थी PMSC में इन ग्लोबल फाइनल्स ऑफ पबजी आई वाज एक्सपीरियंसिंग वहां पे चेयर पे बैठ के प्लेयर लोग क्या कर रहे हैं यू आर एक्सपीरियंसिंग बाय कमेंटेटिंग वहां पे शंघाई में इट वाज रियली अ ग्रेट एक्सपीरियंस एनीवे फर्स्ट सर्कल जो हमको दिखाया बनता हुआ ये सर्कल बना है ब्रिज कैंप इज ऑन बहुत ज्यादा ओपन स्पेस है इस सर्कल में और जो पहला ड्रॉप है जो पहला इज दैट द ड्रॉप दैट सोल मॉडल ने मंगाया था वो ड्रॉप मॉडल ने हां वो बट कंटेनर के ऊपर वो नीचे नहीं ओके तो वो ड्रॉप नहीं अभी तक पहला ड्रॉप आया नहीं है सर्कल क्रॉस होना शुरू नहीं हुआ अभी तक अभी यहां सर्कल एक्चुअली क्लोज हो रहा है वो पहला ड्रॉप आ चुका है इट्स ऑन टॉप ऑफ मिलिट्री बेस मिलिट्री बेस के ऊपर पहला एक्चुअली मेरे ख्याल से एक ही स्क्वाड था अभी मैंने ध्यान नहीं दिया एक्चुअली बट मेरे ख्याल से एक स्क्वाड था बट लो वाले जाके बंदे मिलिट्री हो सकते हैं उनके पास एक्चुअली एक प्लेयर था कार 98 का चार्ट है यहाँ पे फायर फ्रॉस्ट चला रहा है यहाँ पे देयर यू कैन सी एक एक्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे स्ले फ्रॉस्ट ही है उसके सामने शायद स्ले बीस्ट आई थिंक और दोनों बंदे एक ही साथ और बोलो बैठे हुए इट्स नोवो एंड फ्रॉस्ट या स्ले का भी वी आर बैक टू नोवो क्रेट्स नोवो क्रेट्स में यहाँ पर टीम नंबर 11 जो है स्ले बीस्ट इनके पास एक AK और एक UMP नॉट अ आइडियल दो गन्स थे MK और कौन सी थी ग्राजा बोलते हैं और चीक पैड क्या था और चीक पैड यहाँ पे अबे चीक पैड की बात है यार तूने कभी नोटिस किया तूने कभी नोटिस किया कि फ्लेयर ड्रॉप आ रहा है अच्छा तुझे एक स्टोरी बताता हूँ तुझे चैट को बताता हूँ मेरी मैं पबजी पीसी जब खेलता था पीसी में कितनी फट्टी पता है उसमें पहला एयर ड्रॉप मेरे लाइफ का पहला एयर ड्रॉप मैं इतना मरमर के गया मुझे मिला टॉमी गन यस गाइस एक जमाना था जब टॉमी गन आता था इन एयर ड्रॉप्स बट कमिंग बैक टू द मैच यहाँ पर एक और जमाना में एक छोटी सी पॉइंट नोट डाउन करना चाहता था जब हम लोग यूएमपी में भी 8x यूज कर सकते थे जो इस गन में काम भी आएगा और कोई ऐसी बकवास चीज नहीं है जो इस गन में काम है ओह देखते कौन जाके लेता है वो एडल मुझे तो आर्म हेडशॉट्स देखने मैं आर्म हेडशॉट्स के लिए बैठा हूं यहां पर बीएसयूडी इज ऑलरेडी यूजिंग दोस टू कार स्ट्रेटजीज मेरे ख्याल से ये बंदे अगर आखिरी तक पहुंचे इनके पास एनफ फ्यूल रहा गाड़ी को चलाने के लिए देयर यू कैन सी सोल मॉर्टल एंड यहां पे चांट शुरू हो जाते हैं मॉर्टल के पास M24 है शायद से ड्रॉप को नीचे गिरा लिया उन्होंने एंड ही गॉट दी और ही आल्सो हैज अ कार 98 विद अ 8x स्कोप K9 ब्रो भाई 8x स्कोप ओपी कॉम्बो
कार 98 8x और M249 भाई अगर कोई सामने से गाड़ी भी आ रही है ना तो खत्म एक ही स्प्रे में लाइक 100 गोलियां लाइक खत्म है ना डैमेज भी ज्यादा उसका पर फाइट के बंदे एक्चुअली टीपीपी ले रहे उस इस वाले रिच से नो के पास टीपीपी ले रहे से तुम्हारा क्या मतलब है ले रहे मतलब घर ले रहे टीपीपी टीपीपी ले रहे लाइक वो एंगल ले रहे देख रहे उसको छुप के देख रहे हां अच्छा वो मतलब आ रहा ओहो तो ये है नोवो का क्रेज यहां पे टीम 13 और टीम 11 की फाइट होने वाली है इन एफएफ को भी मेरी ख्याल से पता वो एक हिंदी वर्ड उनको अंदेशा हो चुका है कि वहाँ पे एक टीम है वहाँ पे तो वो लोग पुश भी नहीं कर रहे दे आर एक्चुअली वेटिंग फॉर देम पीछे हमको एक फ्लेयर गन दिख रहा है ऊपर पीछे आई थिंक वो मिलिट्री बेस के नहीं मिलिट्री बेस नहीं है नहीं मिलिट्री बेस नहीं आई थिंक वो आइलैंड मिलिट्री बेस ऑन द एक्सट्रीम राइट ये आइलैंड के एकदम एज पे एक फ्लेयर गन चलाता हूं जहां पे बोट वगैरह आउटस्कर्ट्स रहता है वहां पे नीचे वाले पता है मेरा फेवरेट जगह है फ्लेयर चलाने के लिए मैं हमेशा वही जगह फ्लेयर चलाता हूं मिलिट्री पे मिलिट्री अगर मिलिट्री फ्लेयर मिला या नोवो फ्लेयर मिला मैं हमेशा जाता हूं मिलिट्री के नॉर्थ साइड में जो आइलैंड जहां पे एंड होता है या बोट हां जो सदर वहां चलाता हूं बेस्ट जगह है फ्लेयर गन्स के लिए पूरा ओपन है कई छुप कई ड्रॉप गिर के वेस्ट नहीं जाएगा और ये आ चुके हैं एक्चुअली पोचिंग के पास एक और यहाँ पे फ्लेयर ड्रॉप टिमटिमाती हुई फ्लेयर एक और फ्लेयर कितनी फ्लेयर्स है भाई सबको फ्लेयर मिली है लगता है मैप से एक भी फ्लेयर वेस्ट नहीं होगा इस बार मेरी ख्याल से मजा तब आएगा अभी तो देखो 20 टीम्स अलाइव है किसी ने एंगेज नहीं करी है कोई फाइट इन द अर्ली स्टेज ऑफ द मैच अभी तक एक भी फाइट नहीं हुई है प्लस कोई एक बुलेट भी मेरी ख्याल से नहीं है नहीं चली है कोई मिस फायर भी नहीं हुआ है अभी इस पूरे मैप में अभी पहले मैच टीम्स अलाइव पूरा का सारे के सारे बंदे अभी तक इस गेम में और टीम यहां पे देख सकते हो एक्चुअली बहुत सारी टीम्स आउटस्कर्ट्स पे भी द ड्रीमर्स यहां पे वेस्टर्न साइड ऑफ द मैप पे लूट रही है ईस्टर्न साइड ऑफ द मैप पे भी वहां पे आपको मिल्टा पावर में देखने को मिलेंगे लोग एक और ड्रॉप आया प्रीमोस के ऊपर प्रीमोस बट कोई है नहीं वहां पे स्क्वाड एक्चुअली आई थिंक वो फ्लेयर गन है आई थिंक ये वही वाला फ्लेयर गन जो भी हमको दिखा था आई थिंक वही कॉज ये फ्लेयर गन जो पता है दूर दूर दिखता नहीं है इट ऑलवेज लुक्स लाइक इट्स वेरी क्लोज बट दूर होता है तो आई थिंक वो फ्लेयर गन वहां पे था और ये सर्कल से बाहर जाने वाले इन लोग ये दोनों टीम सर्कल के बाहर जाने वाले इन लोगों को अंदर रश करना है इनको व्हीकल चाहिए एंड मेरे ख्याल से एफएफ का स्क्वाड फिर से एक और ब्रो लेट्स गो मैंशन के पास एक और एडब्ल्यू एक्चुअली दो दो ड्रॉप से क्या ये दो फ्लेयर गन्स थे एक फ्लेयर गन था और एक निकल से EXG ये मेरा अभी फेवरेट है मैं तो इसके साथ खुश हूं भाई ग्राजा ग्राजा प्लस ये मेरा फेवरेट कॉम्बिनेशन है ग्राजा और AWM ये दो इसके पास है अब देखना है कि क्या वो हेडशॉट मारेगा सबसे बड़ी बात यहां पे जोन क्लोज इन हो रहा है रुइंस में भी एक एयर ड्रॉप आपको आता हुआ दिख रहा वहां पे वो शायद से नॉर्मल एयर ड्रॉप आई थिंक भाई भी इतने फ्लेयर चल रहे कुछ समझ में नहीं आ रहा कौन सा नॉर्मल है कौन सा एबनॉर्मल है ब्रिज कैंपिंग इज स्टिल ऑन गो ब्रिज कैंपिंग तो होने वाला है ब्रिज कैंपिंग तो इस बार होने वाला है यहां पे देयर यू कैन सी फर्स्ट टीम को आना है नीचे से मिलिट्री में दो टीमें हैं और एक्चुअली उनको जाना है उसी ब्रिज से अगर जोन ऊपर बना तो एक्चुअली वहां से जाएगा ही जाएगा जोन पर क्या लोगों में इतना पेशेंस होगा कि ब्रिज पे आधे घंटे तक बैठे रहेंगे पता नहीं कोई आ रहा है या नहीं आ रहा है आ रहा है या नहीं आ रहा है पेशेंस इज द की टू सक्सेस ब्रो बिल्कुल टीपीपी में आप जैसे दो रॉक है ठीक है एक बंदा यहाँ पे बैठा एक बंदा वहाँ पे जो सबसे पहले यहाँ पे ओपन में भागे ऑब्वियसली वो मरेगा तो ऐसा यहाँ हुआ बोलेगा दिखने रहा यहाँ हुआ समझेगा लेट्स अज्यूम यार दो रॉक है दोनों प्लेयर उसके पीछे कवर ले रहे हैं एक बंदा पेशेंटली बैठा हुआ है सोच रहा है कि वो बंदा निकलेगा तब मारूंगा दूसरा बंदा बाहर निकला जैसे उसको देख रहा है टीपीपी वो बंदा बाहर निकले ही कैन डू दैट लेफ्ट पीक एंड ही कैन किल दैट गाय तो बहुत ज्यादा एडवांटेज रहता है उसमें पेशेंट मार सकता है वो एक और M249 है देयर यू कैन सी रुइंस वाले एरिया में M249 यहां पे मिली है उसको और ये पानी में ड्रॉप हुआ है ये ड्रॉप पानी के बीच हुआ है तो ये थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है जाके ड्रॉप लेके क्योंकि पानी में कोई रिवाइव नहीं मिलता है ऑक्सी का स्क्वाड ब्रो स्क्वाड हाउस कंटेन कर रहे हैं वो लोग अभी उसने पूरी क्रैश कर दी उसने और सामने वाले बान हाउस में मैक्स का पूरा स्क्वाड बैठा हुआ है और ये आरआईपी वर्सेस मैक्स नेट ओए गलती से नेट हो गया वहीं पे ओ अ गुड नेट बट नॉट अ गुड एम और नेट फटी वन मोर थिंग टू नोट डाउन कुछ प्लेयर्स यहां पे नए फोन में खेल रहे हैं बिकॉज उस रिजोल्यूशन में फिक्स होना अपने हार्ट सेंसिटिविटी बिकॉज बहुत प्लेयर्स क्लॉक खेलते हैं बट देन इट हैज टू बी फेयर सभी बंदों को सेम पे खेलना है और एक और स्क्वाड यहां पे पीछे से गया 8 का स्क्वाड स्क्वाड एक जगह पर ब्रो वो लोग तो निकल गए सोल का स्क्वाड है ये हिट बॉल दौड़ता हुआ गाड़ी से मारते हुए का स्क्वाड इनको चेज करेगा Come on bro, ये तो चार स्क्वाड एक कोलाइड हो रहे कोलिजन होता रह गया यहां पे लुक एट वाइपर मस्त निकल के दूर से मार रहा है दैट कार 90 का चार हेडशॉट
That's a headshot of the car 98. और close range था, ज़्यादा दूर भी नहीं था actually. और एक net, क्या smoke था या net था? Net था, net था. Actually, Nero's smoke अलग colors right? If I'm not wrong. हाँ हाँ. जो team का color रहता ना, वो अगर same गया तो वो net रहता. Okay. Smoke का थोड़ा दूसरा color रहता. और ये लोग push नहीं करे, because मेरी ख्याल से उसको आराम से sufficient time तो उसको ref देने के. So it is like again 4v4 fight going on in this. Like barnhouse to barnhouse. So abhi tak ek bhi player is game mein lose nahi hua hai, ek bhi player nahi mara hai, ek bhi team eliminate nahi hui hai. Once again guys, the match one of PUBG Mobile India Series 2019 Grand Finals live sponsored from by Oppo. Sponsored by Oppo. Live from the GMC Balayogi Stadium here in Hyderabad. बहुत सारे लोग यहाँ पे हम लोगों को देख रहे हैं कि मतलब वो लोग they have invested those time और मेरी ख्याल से ये लोग worth कर रहे हैं. वर्थ है इन लोगों का अगर ये लोग यहाँ पे आए हैं, बिकॉज ये जो एटमॉस्फेयर है अपने फेवरेट प्लेयर्स को अपनी आंखों से देखना. आई विल टेल यू गाइस द थिंग इज नॉट अबाउट द फेवरेट, जो एटमॉस्फेयर जो स्टेडियम के अंदर बनती है वो घर बैठे कभी नहीं बन सकती. द फन, द एटमॉस्फेयर, जो मजा यहाँ पर है, पता है मुझे अभी तक सुनना है वो ओम का बेस भाई, पता है तुझे कभी अगर सामने बंदा मुझसे डरना रहा हो ना ओम लेके, मैं सप्रेस निकल के मारता हूँ कि सुन मेरे पास ओम है, दूर रहे थोड़ा सा. एक्चुअली हाँ, वो भाग जाते हैं कि लोग भाग जाते हैं ओम से. हेलमेट भी होता है ना, कुछ बंदों को मैंने देखा है कि हेलमेट साइड में उतारते, बिकॉज ऑलमोस्ट अगर हेडशॉट भी लगा तो लेवल 3 हेलमेट कुछ काम का नहीं होता, उतारो उसको साइड में रखो. और एक नेड, ओ नेड किया था अच्छा, बट और कुछ फायदा नहीं हुआ, बंदे को मरा नहीं, खत्म हो चुके हैं इनके बाइटन के पास. I think so. और इनके पास एक लेवल 3 का हेलमेट है, एक लेवल 2 का आर्मर है, VSS और एक UMP. UMP लेकर, not the best gun, but UMP, but UMP is a pretty good gun in this close combat situation. एक और ड्रॉप आया है ऑग A3 के साथ. दूसरा ड्रॉप जो कि यहाँ पे पानी में गिर रहा, और तीसरा जो एक ड्रॉप था जॉर्ज पोल कंटेनर हुआ, तो पता नहीं कर हो क्या है रैंडमली ड्रॉप, उसको निकाल लिया जमीन में, क्यों नहीं उसको निकाल लिया. यहाँ पर सोल का बंदा ऊपर चढ़ के छत पे बैठा हुआ है, क्या किसी को ढूंढ रहा है, क्या इसने किसी को देखा है मारने के लिए, कोई स्क्वाड है नहीं. ये सेटिस्फैक्शन होता है ना ब्रो, जो फोन में गए लाइक पीक जो करते हैं, लाइक आयरन साइड ये वाला पीक जो रहता है, दैट इज टू ओपी ब्रो. एनएसजी रीबेल सामने देखता हूं ब्रिज के तरफ, लगता है ये पूरी स्क्वाड यहां पर ब्रिज कैंप करने के लिए आए, बट यार बट उन लोग रिस्क लेके ब्रिज के ऊपर नहीं रुकेंगे, दे विल गो अवॉइड द रिस्क. कंपनी, दे गॉट अ कंपनी ओवर देयर, जो पनिशर का जो स्क्वाड है जिन्होंने सैक्स नाम डाला लोगों पे दी, तो दोनों स्क्वाड आमने सामने एक ब्रिज को देखते हुए सभी का फोकस है. अच्छा लगता है इन लोग आपस लड़ेंगे, तू कैसे आया, मेरा ब्रिज है नहीं तेरा, नहीं मेरा ब्रिज, नहीं मेरा नहीं, मेरा ब्रिज है. और येटी बन के आए लोग यहाँ पर, तो येटी सूट पहन कर आए यहाँ पर. अरे भाई मम्मी सूट पहन के आगे बताओ, येटी तो इज लाइक फिर भी ठीक है, मम्मी सूट कौन पहनता है. हम लोग को अभी तक इस मैच में एक भी रॉयल पास सीजन 5 के लेवल 100 वाले फोर्स या शैडो वाले कपड़े, हाँ, कपड़े एक भी नहीं देखने मिले हैं. आई थिंक सो किसी के पास है तो लगता है. डू यू थिंक एनीबॉडी हैज वन ऑफ दोस? मेरे को 100 आरपी दिखा था, बट क्या पता वो उन लोगों ने आइडियली लगाया ना, बिकॉज़ आपको एक प्रो प्लेयर के टाइप पे ये भी देखना पड़ता है कि सर प्रो नहीं अराउंड इन द फाइनल सर्कल, तो कोई बंदा आपको कपड़ों की वजह से स्पॉट ना कर ले. दैट्स ट्रू, कपड़े यार कैजुअल गेम के लिए तो है यार, बट नहीं जैसे कि मैं बोलता हूं इन टूर्नामेंट्स, मैंने ये पीएमएस में बोला था, इन टूर्नामेंट्स यू डू नॉट, यू शुड नॉट, तुम्हारा जो फोर्स वाले कपड़े, बैटमैन वाले, कौन से हुडी बैटमैन वाला, अच्छा इससे पहना फोर्स वाला, ओके. नहीं जैसे कि मैं बता रहा था, लाइक यू शुड अवॉइड वेयरिंग एनी काइंड ऑफ हेलमेट स्किन्स और बैकपैक्स, इनको बहुत ज्यादा तुमको रिवील करता है. लाइक बैकपैक जो है, अभी पबजी जो गेम बनाई गई वो आप उसमें सारे चीजें आपको कैमोफ्लाज करने के लिए दिया, जैसे कि आपका बैकपैक है जो ग्रीन कलर का होता है, इट्स फॉर यू टू कैमोफ्लाज इनसाइड द ग्रास इन द एनवायरमेंट. हेलमेट ये देखो लेवल टू का जो ये व्हाइट हेलमेट है, ये दूसरे स्पॉट हो जाता है, अगर आपको ब्लैक वाला हेलमेट मिल जाए डार्क वाला, तो वो स्पॉट करना बहुत मुश्किल हो जाता है. तो दैट इज द थिंग, मैं भी पता हेलमेट और किस स्किन यूज नहीं करता हूं, आई डोंट लाइक दैट. कभी-कभी इस लाइक कैजुअल मैच चल रहा है और नई स्किन है कि स्ले करने के लिए लाइक लगा दिया और हमको दिखाना है, हां शो ऑफ के लिए. लाइक हमारी टीम वाले पूछे भाई ये कहां से मिला, ए तेरे पास नहीं है, शो ऑफ के लिए एक्चुअली. और यहां पे आरआईपी निंजा, और आई थिंक अभी तक इन लोगों ने एक दूसरे के सामने देखे यार, ये मार भी अभी तक हाथ में नेड ही दिख रहे हैं ब्रो, लाइक दे आर कुकिंग द नेड निकाला था इमॉर्टल, और यहां पर ओपन में आवाज आनी शुरू, मॉर्टल ओपन में बगी नहीं बजाता हुआ, मॉर्टल यहाँ पर लर्किंग कर रहे हैं ब्रो, लाइक सीरियसली अकेला बंदा घूम रहा है टूर्नामेंट में, ही इज लाइक लिटरली लर्किंग अराउंड द मैप. और आई थिंक मॉर्टल इज गोइंग टू इंटिमिडेट अ लॉट ऑफ अदर प्लेयर्स, सारे प्लेयर्स थोड़ा सा डर के खेलने वाले, जगह बना के खेलो, जगह बना मॉर्टल इज नहीं, मुझे पता है क्या कर रहे हैं वो लोग, जैसे आवाज है बाजू में तो नहीं है ना, मेरे बाजू में तो नहीं है, इधर तो नहीं है, किल फीड में, किल फीड में, इधर नहीं है ना मेरे बाजू में, तो नहीं है ना बंदा,
ओके टीम 20 का भी एक स्क्वाड है जो वहां पे अभी अभी बोर्ड से पता है अभी इनसे बोर हो गया इन दोनों से मानोस वाली ये लोग ना मारे ना मर रहे बस दिखा क्या लड्डू हैप्पी दिवाली लड्डू बस वही खड़े यार मारो कुछ तो करो भाई व्हाट इज आइडल द थिंग आई सेड इन टीपीपी पेशेंस जो मुझे बिल्कुल नहीं हमारे हां हमको नहीं मुझे बिल्कुल नहीं मुझे तो बिल्कुल नहीं मैं चढ़ जाता हूं मुझे पता है मुझे देख रहा है मैं भी चढ़ जाता हूं फिर जब मर रहे होते ना ये तू कवर नहीं दिया रे टीममेट को पीछे से मैं सोलो खेलता हूं ये नूब है ये नूब एनिमी नूब कैंपर और एक और एयर ड्रॉप ऑग A3 के साथ ऑग के साथ स्नाइपर का चीक पैड मिला मिलिट्री वाले जो पेट्रोल पंप है उसके आसपास ही एक ये वाला ड्रॉप गिरा है एंड देयर यू कैन सी ऑग विद अ फ्यू 5.56 दो राउंड यहां पे निकल जाएंगे आपके और एक लेवल 3 हेलमेट वेस्ट जो कि एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है लाइक वी आर और एक टीम शायद से साइड से इग्नोर मार के निकल गया उन्होंने उसको लिया भी नहीं आई थिंक एट दिस पॉइंट मोस्ट ऑफ द टाइम जो एयर ड्रॉप्स को है उसको लोग अभी जाने नहीं वाले क्योंकि लोग उसको बेट करने वाले दूसरे तो एयर ड्रॉप को जाकर बैठ के लूटना बिकॉज इन पबजी मोबाइल आपको गन चेंज करना होता है आपको एमो अरेंज करना होता है ऐसा वेरी डिफिकल्ट थिंग टू डू बट यहाँ पर लगता है अभी फायर फ्रॉस्ट गॉड्स रेन ये लोग अभी इनके तरफ रश करने वाले स्क्वाड है यहाँ पे देखो कैसे जनों मैंने पहले बोला गॉड्स रेन के बंदे वहाँ पे बैठे हुए हैं बहुत देर से वो लोग उस आउटस्कर्ट में बैठे हुए हैं जो मिडिल लाइन पर ये एफएफ उसकी तरफ जा रहे हैं आई थिंक दीस गाइस हैव नो आईडिया एक मतलब साइड से आ रहा है उन लोगों का ध्यान कहीं और है यहाँ पर होने वाले बहुत ही खतरनाक वाला फाइट लेट्स सी अब इनको रियलाइज हुआ कि यहाँ पे एक और स्क्वाड बैठा हुआ नहीं एक्चुअली आई थिंक दे न्यू द मोमेंट उसने कार अगर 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 वो चीज ऐसा रहता तो शायद फायरफॉक्स वहाँ पे सामने कार्नेट के शॉट ना लेता बिकॉज गॉड्स रेन और पूरा स्क्वाड उनका एक जो डिप रहता है वहां पे बैठा हुआ है पूरा अब देखते हैं अब यहां पे और नेड्स परफेक्ट बंदों के ऊपर बहुत डैमेज पड़ा बट लेट्स सी 3x एके स्प्रे अब ये यहां पे थर्ड पर्सन करेंगे ये लोग थर्ड पार्टी करेंगे लोग क्लियरली दिख रहा है थर्ड पार्टी कर रहा है दैट्स स्प्रे बट AKM 3x AKM 3x यूज कर रहा है बंदे में दम देखो RIP निंजा He's using AKM 3X. Actually, circle के लिए अभी आना पड़ेगा. FF को अंदर आना पड़ेगा. Actually, and they are using those. और उन लोग actually अंदर. I think उन लोग पानी में चले गए नीचे. That's what it looks like, right? उन लोग पानी में चले गए नीचे. उन लोग नीचे के साथ पानी में. FF की जो squad है, तीन बंदे पानी में, एक बंदा zone के बाहर. XO जो है वो अभी zone में. XO भी jump कर दिया पानी में नीचे. Here we have Soul again. और लगता है इधर फाइट होगी उतर चुके हैं बंदे सामने घर पे सोल वर्सेस ड्रीमर्स एंड ये दोनों टीम सेम क्लैन को बिलोंग करती है बट जो इस टूर्नामेंट में दोनों टीम अलग अलग आई थी एंड दे हैव क्वालिफाइड टू द फाइनल फ्रॉम दोज डिफरेंट टीम्स एंड नोआ है वो भी सेम सोल को लाइक रिप्रेजेंट करता है बट नाउ दे आर रिप्रेजेंट देयर द हैव यू नोटिस वन थिंग 22 मिनट्स मैच में हो चुका है अभी तक एक कैजुअलिटी नहीं है अभी तक एक कैजुअलिटी गेम में नहीं है एक बंदा गेम से बाहर नहीं गया सारे बंदे अलाइव सारे टीम्स अलाइव एक फाइट नहीं हुई अभी तक एक सामना सामनी फेस ऑफ बिल्कुल नहीं हुआ अभी तक एक बंदा नहीं मरा अभी तक एक भी नहीं मरा 80 में से एक भी नहीं बट लगता है अभी गॉड वाले जो है गॉड्स वाले जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि टीम 13 जो टीम एफएफ है उन्होंने पास में गएगा वो गएगा वो लोग गायब हो चुके हैं वो लोग चले गए उनको पता ही नहीं है गॉड्स तक देख रहे हैं यहां पे एक पता एक चीज पता एक चीज एफएफ के पास चढ़ने के लिए जगह नहीं वहां से बट हां उनको आगे से आना पड़ेगा वो मिलिट्री वाला पड़ेगा ब्रिज के पास आना पड़ेगा और ब्रिज के पास दो स्क्वाड्स बैठे हुए ऑलरेडी This is going to be difficult. Actually, तुम्हारी एक ऑक्सी का स्क्वाड था और वहां पे एक सैक्स वाला जो तुम्हारा पनिशर्स वाला स्क्वाड बैठा हुआ था वहां पे NM का स्क्वाड इनका और यहाँ पर बहुत सारे क्या बोलते हैं टीम्स के नेम जो है टीम के नाम जो है बहुत ही ज्यादा मजेदार देखने मिले हमारे सामने एक बंदा टीम बैठा है टीम नंबर 4 जो है बैक फ्रॉम सेवर्नी और मतलब ये लोग जाते रहेंगे क्या सेवर्नी आई थिंक सो का फेवरेट जगह सेवर्नी होगा आई थिंक वी कैन एक्सपेक्ट टीम नंबर 4 बैक फ्रॉम सेवर्नी टू बी इन सेवर्नी और उनका मुर्गा छाप है एनएसडी और उसकी एनएसडी लेजेंड ने अपने बंदे को ही नॉक डाउन करा यहां पे यहाँ पे किल फील्ड में दिखा एक्चुअली बीएसयूडी वर्सेस एनएम हुआ व्हिच इज नॉट फार फ्रॉम हियर एज वेल बिकॉज़ एक्स को यहां पे करता पूरा और पानी के अंदर देयर इज नो वे यू सर्वाइव बिकॉज़ ऑफ बॉन्स गो रेवेन्यू मिल सकता नहीं होता यहां पे फाइट चल रही है एनएम की और बीएसयूडी की बहुत सारे लोग मर रहे हैं इन दी किल फील्ड हमको देख रहा है 2E4 जो बंदे वहां पे मारे जा रहे हैं द ड्रीमर्स का स्क्वाड यहां पे क्लोज इन कर रहे हैं एनएसडी के स्क्वाड के पास और ये लोग दो कार टू कार स्ट्रेटजी यहां पे ये लोग फॉलो कर रहे हैं ऑलमोस्ट वो बंदा उसको लॉक करते करते रह गया ऑक्सी वर्सेस यहां पे जो मैंने बोला था
मिलिट्री बेस वाले अपने ब्रिज में वहाँ पे फाइट हो चुके थे. यू कैन सी ऑक्सी और सैक्स वहाँ पे किल फील्ड में हम लोगों को दिख रहे हैं. आइकॉनिक की यहाँ पे क्लोज रेंज फाइट गेट सके आइकॉनिक एक को नॉक कर दिया एंड क्लोज रेंज फाइट में आइकॉनिक यहाँ पे दो बंदे नॉक डाउन कर रहे हैं एंड आईकीओ भी यहाँ पे ऊपर अपर रेंज से वहाँ पे स्पॉट कर रहे हैं बंदे. देखते हैं यहाँ पे आइकॉनिक द लेजेंड यहाँ पे क्या करता है. देखो जी एक और यहाँ पे आइकॉनिक अकेला खड़ा है उसके टीम का बात कर रखे हैं बंदे नॉक डाउन एंड आइकॉनिक गोस डाउन. दैट्स द एंड ऑफ दैट टीम. आइकॉनिक इज खत्म ब्रो. द ड्रीमर्स आर आउट ऑफ द गेम एंड आल्सो एक और टीम दैट इज द पनिशर्स हु इज आल्सो आउट ऑफ द गेम. एलिमिनेटेड देयर यू कैन सी ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ द ड्रीमर्स और द पनिशर्स. यहां पे दोनों टीम्स पूरी की पूरी खत्म हो चुकी हैं. देयर यू कैन सी अब यहां पे टीम कम होना शुरू हो गई है. क्लोज रेंज फाइट यहां पे आ रहे हैं क्योंकि बहुत यहां पे तो फाइट होंगे भाई. सर्वर क्लोज हो रहा है. As the members of RIP official are still RIP ka ek banda khatam ho chuka hai. Ek banda knocked out hai. Ye yaad hai Ronnie Kossi fight hai. Abhi to banao wali aur wo log bhi fall back kar chuke hain aur ek aur squad aa gaya wahan pe slay wala. Slay aur uski RIP ki fight hui but Max wale bande wahan se tar bitar nahi hue. Hile tak nahi wahan se. That's how it been a match. Inke paas US dekho kitni hai. 1 2 3 पांच टीम इस गेम से बाहर हो चुकी है. वी हैव 15 टीम्स 54 पीपल अलाइव इन द गेम. नेट नेट देखिए ये खाएगा मेरी का से एक बंदे को तो वो नेट पीछे एक्चुअली उस कंपाउंड के पीछे खड़े वो लोग उसको पड़ेगी. अभी ये गाड़ी लेकर निकलता हुआ आई वाइपर यहां पे दिख रहा है रॉजर एक एक बंदे को नॉक कर रहा है. यहां पर बहुत सारी टीम्स है. दैट्स स्ले हियर. ये क्लोज एंड फाइट हुई यहां पे स्ले और आरआईपी की. आरआईपी के बंदे रोटेट कर करके घुस रहे अंदर. देयर यू गाइस खत्म स्ले आउट ऑफ द गेम. दिस फोर्स ग्रैंड फिनाले. स्ले इज आउट ऑफ द मैच. यहाँ पे पूरा ही पूरा किल फीड चल रहा है. यहाँ पे देखो ऑक्सी के बंदे लाइक लिटरली मार रहे हैं यहाँ पे. इमॉर्टल का भी स्क्वाड यहाँ पे आरआईपी के बंदों के पास ही रुके. देखो कि सी अगर यहाँ पे वो लोग रुकेंगे तो दो स्क्वाड यहाँ पे उन लोगों को मिलेंगे. मैक्स का भी स्क्वाड यहीं पे है. इमॉर्टल के बंदे यहीं पे रुके उसी बार हाउस में जहाँ पे आरआईपी के बंदे हैं. देखो सी को क्लोज रेंज फाइट गोइंग ऑन. मैक्स की टीम है यहाँ पे. आई थिंक मैक्स सदन गॉट नॉक डाउन. आईएमटी साग निकले यहाँ पे पूरा स्क्वाड निकाल दिया यहाँ पे. पूरा बार्न हाउस क्लियर कर दिया इन लोगों ने. दैट्स अ गुड गेम. मैक्स का सिर्फ एक बंदा नॉक डाउन हुआ एंड पूरा इमॉर्टल का स्क्वाड निकाल दिया उन लोगों ने. यहाँ पे जो चैंट चल रही है मॉर्टल की देर यू कैन सी क्या ये स्प्रे कर रहे हैं. और लेट्स सी मॉडल कितने टीम्स को उठाता है यहाँ पर. भाई वहाँ पे वो लोग किल्स निकाल रहे हैं एक्चुअली. यहाँ पे जो टीम दिख रहे हैं यहाँ पे नो वन एक्सपेक्टेड वो टीम द ड्रीमर्स यहाँ पे एलिमिनेट हो चुकी है. आपको राइट साइड में दिख रहा है कौन सी टीम एलिमिनेट हो चुकी है. देयर इज अ लॉट ऑफ टीम्स आउट ऑफ द गेम ऑलरेडी इन हियर. टीम्स के सिंगल फिगर में आ चुका है एक्चुअली. और पानी में देखो ब्रो कितनी ये सर्कल बहुत गंदा है. ये सर्कल एकदम कॉर्नर पे और बहुत ही गंदा वाला सर्कल है. ये ऊपर जो टीम नीचे रहेगी उनके पास ऊपर आने की जगह नहीं रहेगी एट द एंड ऑफ. तो इट इज लाइक ओए पहला बंदा स्किन के साथ. ओ ब्रो कपड़े के साथ पहला बंदा. और मॉर्टल विद द डीपी गाड़ी वगैरह क्या ये स्प्रे स्प्रे इट मॉर्टल मॉर्टल स्प्रे इट कैन ही स्प्रे इट रैंडम. नहीं वो गाड़ी टायर फोड़ रहा है. मॉर्टल स्प्रे इट स्प्रे इट. एक बुलेट यहाँ पे किसी को डैमेज कर रही है. तो यहाँ पे बंदे यहाँ पे जो आए हुए पूरा क्राउड दे आर लाइक शाउटिंग एंड हूटिंग अराउंड इन द स्टेडियम. और गॉड्स इट्स केके एंड मनु एक ही रॉक के पीछे वो लोग प्रोन आउट है. सोल मॉर्टल के सामने वाले बानोस वहाँ पे एनएसडी रेबेल एंड वो लोग है. मैक्स का जो स्क्वाड बना उसमें चारों बंदे थे. बहुत बहुत छोटा सर्कल इस मैच को यहाँ पर खत्म करने के लिए. पर प्रत्युष ने किसी को देखा. ओ दैट डीएसएस स्प्रे नॉकआउट करते उसने बंदे को. एक्चुअली वो किसी और ने मैक्स कृतिकिया ने नॉक डाउन करा पीछे से स्टेप बैक. किसी और ने किया. इज बैक फ्रॉम 7 इज आउट ऑफ द गेम. को राइट साइड देखने मिल रहा है. हमारे सामने बैठे बेचारे उदास हो गए बेचारे. क्या करें. बट एक्चुअली दे हैव गॉट गुड पॉइंट्स बिकॉज़ 10 के ऊपर जो भी है अच्छे पॉइंट्स अच्छे पॉइंट्स है अच्छे पॉइंट्स यार. इट्स ऑल अबाउट द पॉइंट्स. इट्स ऑल अबाउट द पॉइंट्स. इट्स नॉट अबाउट हाउ मेनी किल्स यू गेट. इट्स अबाउट गेटिंग द पॉइंट्स. आपको छुपना नहीं. आपको पॉइंट्स लेना. आपको रश करना. आपको खेलना. आपको पॉइंट्स के लिए खेलना है. यू नीड द पॉइंट्स टू विन द टूर्नामेंट. बस सोल का पूरा स्क्वाड यहां पे ओपन में घूम रहा है. उनके चारों बंदे यहां पे अलाइव हैं. देयर इज सी यहां पे बीसी प्रत्युष. भाई फर्क ही नहीं पड़ता उनको. फर्क ही नहीं पड़ता. हम घूम के मारेंगे. बहुत दूर से यहां पे 3x प्ले हो रहे हैं M416 का. आरएबी रैपिड ने वहां पे एनएसडी के बंदे को रन ओवर. और ये क्या हुआ.
भाई गाड़ी बहुत डाली, दो बंदा एक नीचे अटका हुआ आखिरी जो नीचे नहीं बना तो बंदा लाइक घुटन खा के मर जाएगा वो जोन का डैमेज लेके बहुत ज्यादा सोल के चारों बंदे यहां पे प्रोन डाउन है सात टीम जिंदा है इट्स आरआईपी इट्स द बीस्ट के चार बंदे खड़े पांच किल के साथ विद मैक्स परफेक्ट मॉली बट उससे बच के निकल गए तुरंत दैट्स अ गुड प्ले दो किल्स है गॉड्स के पास सर बंदों की एक चीज अच्छी देखी है दूर से कर रहे हैं वो लोग स्प्रे बट किल्स निकाल रहे हैं और एक्चुअली मॉर्टल नोज कहां पर लोगे मॉर्टल स्प्रे करने की कोशिश वहां पर मॉर्टल प्रोन है आई थिंक मॉर्टल को ढूंढना बहुत मुश्किल होगा सामने वालों ओवेज और रौनक उनका देखो लेफ्ट फ्लैंक जो आ रहा है उन स्मोक्स में वहां पे मैक्स का पूरा स्क्वाड वहां पे लोग सेटअप कर रहे हैं उन लोग सेटअप कर रहे हैं मारने के लिए एंड देन द असॉल्ट विल बिगिन और रौनक वहां पे एक्चुअली लेफ्ट फ्लैंक से पूरे स्क्वाड निकाल रहे हैं मैक्स के दो बंदे उन्होंने ऑलरेडी नॉक डाउन कर दिए देयर इज ओमेगा और सतन को अभी रन और किंग को पड़ रही है गोली बीसी प्रत्यूष फिर सात टीम जिंदा है 18 गाइस बॉटल के पास M249 है बॉयज एंड DP28 विद हिज ट्रेडमार्क दोनों एलएमजी इस मॉडल के पास मैं तो बोलता हूं मॉडल से दूर रहो उसके पास जाओ ही मत उसके पास तो स्प्रे में नहीं बच सकते उससे तुम यू कैन नॉट चैलेंज हिम विद स्प्रे एक्चुअली और आरआईपी स्क्वाड यहां पे आरआईपी रैपिड यहां पे पूरा एक तो लाइक अपने आसपास एक तो उसने कार बर्स्ट कर दिया प्लस वो स्मोक बॉल जो अभी यहां पे बन के हुए दिख रहे वो ज्यादा ही लाइक फायदा करेंगे उन प्लेयर्स को बिकॉज अगर एक्सपोज हुए स्नेक हुए कोई दिक्कत नहीं बंदा क्राउच होगा एंड पर्सन के मॉडल है यहाँ पे एक मॉडल गेट्स द नॉकआउट एक नॉक करा है मॉडल ने ओवेज भी यहाँ पे नॉकडाउन उसकी टीम का बंदा भाई ये गेम बहुत क्लोज होने वाला है बिकॉज़ जो गॉड्स की टीम है वो ऑपोजिट साइड है एनएसजी इज नॉकड आउट सोल की टीम है ऑपोजिट साइड है बहुत ही क्लोज गेम होने वाला है खत्म भी करा पे गॉड्स बन्नू अभी भी M416 अपना 3x स्प्रे पूरा की पूरा मैप में इतना ज्यादा ओवररेटेड नहीं देता नहीं मैंने अंडररेटेड ओह मॉर्टल विद दैट गुड नेड थ्रू द स्मोक स्प्रे करना शुरू है M2 विद दैट कम ऑन ब्यूटीफुल बहुत ट्राई कर रहे बट इट्स अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू डू एट द मोमेंट यहाँ पे अगर पार्कोर होता पबजी में देन इट इज पॉसिबल बट वो चीज है नहीं यहाँ पे तुम पहाड़ नहीं एक्चुअली इट्स पॉसिबल पहाड़ पे चढ़ने की जगह है एक बार नोट करी नॉनिदू ने गॉड्स बनू ने तीन बंदे मारे प्लस कितने बंदे नॉकडाउन करे थे प्लस कितनी किल्स इसकी चोरी हुई हो बट हैव यू सीन वन थिंग मनु के पास ना हेलमेट ना आर्मर है ही इज लॉस्ट बोथ ऑफ इट ही इज वेरी लो उसको गोली थोड़ी पड़ गई मॉर्टल गेट्स अ ब्यूटीफुल नेट ओ जगह पे पड़ी देयर इज दैट फ्रिकिंग नेट ऑफ गोल मॉर्टल That single late from Mortal killed both of those remaining gods squad and now he will revive him and first match jab American se Mortal ka squad hi jeetega because unke paas koi jagah nahi hai upar aane ke liye TBS ke squad ko aur agar wo late wahan pe na kara hota wo bande dono push kar rahe the Mortal ke paas two squads that beautiful late two squads in this game the first match of India series 2019 grand finale it's Seoul that is the B squad oh actually B squad molly curry that's the only ab yahan pe actually hona kya chahiye dono bandon ko bolo ki thoda dur dur jao taki ek banda knock bhi hota hai to pura finish na ho jaise hamare gods lane ke bande hue tvs ke bande chadne ki nagam koshish kar rahe hain but actually wo log ab ruk gaye unko pata hai isse niche gaye to hum log ka zone kaat dega pura zone kaat dega hamara और जोन कहां बना है रौनक तो यहां पे वेट कर रहा है देर कर दी और रौनक तो देख लिया डैमेज हुआ यहां पे लगता है मॉर्टल जाके उन्हें खत्म कर देगा कैन लेट्स सी वेयर इज मॉर्टल वेयर इज मॉर्टल हमारे साइड यहां पे दिख रहा है उसको टीबीएस श्राउडी वहां पे ओ बॉय अ
अब यहां पे रॉन स्कोर रेव हील करना चाहिए, हील करना चाहिए, पीक नहीं करना चाहिए उसको. दे हैव टू टेक स्पेशल केयर बिफोर पीकिंग, क्योंकि ये पीकिंग उन लोगों के लिए बहुत ही भारी हो सकता है. देरी गलती, रॉन गॉट दैट नॉक डाउन विद दैट एके हमारे साइड एंड एक और एक ही बंदा बचा है यहां पे. नॉक डाउन टू बी वन सिचुएशन कमिंग फ्रॉम हियर एंड कॉल मॉटल्स लाइक दैट विनर फॉर देयर चिकन डिनर फॉर लेट्स गो बॉयज. और सोल मॉडल उनका स्क्वाड अभी तक एक भी बार एलिमिनेट नहीं हुआ है इस पूरे पबजी मोबाइल इंडिया सीरीज में, एक भी बार नहीं आ रहे हैं बंदे. क्या इनका स्ट्रीक कंटिन्यू रहेगा, क्या इनका स्ट्रीक कंटिन्यू? विनर विनर चिकन डिनर इन द बैक. ओ भाई दैट वाज लाइक ओपी. आपकी स्क्रीन में जो मॉडल जो दिख रहे बंदे आज तक अभी तक जितने मैचेस हुए पीएमआईएस में, तूने से बोले कि नहीं मैं अगर नहीं मैं तो क्या How was that match? All right, so let's see what's happening. Awesome. Congratulations. That was, it just came down to the last moment of the match being won. That was incredible. Team Seoul. Team Seoul, where's Team Seoul at? Congratulations. All right, I have a question. Was the decision to not go ahead and interact with anybody up till the last end game, was that a decision you guys made? Let me come over there. Or was that just like you were driving around, quite a few? Hello, everyone. So the only major decision over here was to, you know, hold a compound and stay, you know, 30% inside the zone. You know, we did not go to the center of the zone, but then we held, you know, 30% inside the zone. We were there, and then we decided that even if there is a squad, we are going to push. But luckily, we did not have a squad at any moment. You guys were there till the end. What I really liked was when you guys were crawling, Mortal kept it low and kept his scopes really low and kept going. You guys got like 3 kills back to back once you entered the last circle. That was an incredible play. Is this a strategy we get to see throughout the entire game, or now you guys be planning something else? Something else. Yeah, it seems like you guys are having fun. Ladies and gentlemen, once again, give it up for the match one winners, Team Seoul! We'll see you guys after a very short break.
Oppo. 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 आप सबका फिर से स्वागत है एनालिस्ट डेस्क पे. ये यहाँ पे जीएमसी बालयोगी इंडोर स्टेडियम पे यहाँ पे ओप्पो पबजी मोबाइल इंडिया सीरीज 2019 का ग्रैंड फिनाले हो रहा है. पांच मैच खेले जाने वाले थे, एक एग्जीबिशन मैच ऑलरेडी हो चुका है. पांच मैचेस में से एक पहला मैच अभी खत्म हो चुका है. इनफैक्ट जबकि हम इसकी बात कर रहे हैं, मैं सबसे पहले दो सेकंड लूंगा एक इंट्रोडक्शन करने के लिए. अब हमारे साथ टेबल में जुड़ चुके हैं प्रतोष, आपका स्वागत है एनालिस्ट डेस्क पे और पबजी मोबाइल इंडिया सीरीज 2019 पे. तो हमारे साथ प्रतोष जुड़ चुके हैं, रॉनी ऑलरेडी हैं और अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं. थोड़ा सा हाइलाइट्स की तरफ हम बात करें अगर,
जो गेम हुआ है। परितोष आपने भी गेम देखा और रॉनी आपने भी गेम देखा, थोड़ा आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस पहले मैच वन के बारे में? मैं तो एक चीज बोलूंगा यार, ये गलत किया मॉर्टल को लेके यार, भला सबको मारेगा पकड़ के बंदा यार, सबको मारेगा पकड़ के बंदा यार, क्या है मतलब। सबसे बढ़िया जो मेरे को लगा ना, लास्ट का मैच लगा उसमें बहुत सही खेले लोग तो मजा आया यार। बिल्कुल बिल्कुल, इसी के साथ स्क्रीन पे जैसे कि हम देख सकते हैं अभी एमवीपी भी हम दिखाएंगे आप लोगों को कौन थे, इनफैक्ट ओके थोड़ी देर बाद दिखाएंगे एमवीपी। तो परितोष आप कुछ बोल रहे थे, सॉरी। तो मैं कह रहा था कि जो हिल मैच हुआ वो मतलब यार बहुत कम देखने को मिलता है हमें, और उसमें होता है कि मतलब बहुत सारे प्लेयर्स का हिल के नीचे गिर जाते हैं, या एक टीम जो थी लास्ट में वो लोग रिच पे रह गए थे तो वो थोड़ी दिक्कत होगी उनके लिए, अगर वो लोग ऊपर भी चले जाते ना तो वो मर जाते। तो रिच गेम में यही होता है कि आप बढ़िया सा एक कवर बनाओ, गाड़ी से दो गाड़ी लगा दो या फिर कुछ भी उनको फोड़ के, मतलब बढ़िया सा, जैसे मॉर्टल ने आपने देखा होगा उनका एक गाड़ी का कवर था और वहां से पीछे से नेड करा उन लोग ने, बिल्कुल, बिल्कुल। और बढ़िया मतलब बिल्कुल सही था वो, और वो लास्ट टीम थी उनके पास तो वो चांस था ही नहीं, नीचे गिर गए थे, चढ़ने का कोई अपॉर्चुनिटी था ही नहीं, तो अगर शायद से चढ़ पाते, शायद से थोड़ा गेम और हो पाता, बट एट द मोमेंट उनके पास कोई चांस नहीं था उन लोगों के सामने टिकने के लिए। सोल द विनर ऑफ द फर्स्ट मैच, बहुत बहुत सही, मजे आने वाला इस गेम में आगे, और अभी और चार गेम्स बाकी। अगला मैच क्या, फर्स्ट पर्सन थर्ड पर्सन है? अगला मैच फर्स्ट पर्सन है, अगला मैच फर्स्ट पर्सन, बेसिकली ये सब अल्टरनेट होता रहेगा, टीपीपी एफपीपी टीपीपी एफपीपी। अभी होने वाला है पहला मनुष्य दृश्य, तो अभी जो है हम लोग फर्स्ट पर्सन में सेकंड मैच खेलेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग जो है अभी थोड़ा हम स्कोर बोर्ड की तरफ जो है गौर फरमाएंगे। जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे स्कोर बोर्ड जो है 11th प्लेस पे बीएसयूडी 140 प्लेस पॉइंट्स के साथ, टोटल पॉइंट्स 200 इनको मिले हैं। तो लास्ट पोजीशन पे द पनिशर्स, जो फर्स्ट टीम जो डीक्यू हुई है 70 पॉइंट के साथ, अभी भी इस दौड़ में शामिल हैं। ये आखिरी के जो 10 टीम्स हैं फ्रॉम 200 टिल 70 टोटल पॉइंट्स। हम यहां पे देख सकते हैं कि इन टीमों को अभी और कड़ी मेहनत करनी, क्योंकि यहां पे जो टॉप की 10 टीमें हैं, सोल बी स्क्वाड रिप ऑफिशियल गॉड्स रेन एरो मैक्सिमस अल्फा एनएसडी Too easy, back from 7E, 5 Frost. इन टीमों ने अपना लोहा यहाँ पे इस मैप पे जमा रखा है, और साथ ही साथ गॉड्स, और ये जो पॉइंट टेबल है, सोल है 760 पॉइंट के साथ, सेकंड जो है द बी स्क्वाड 555 पॉइंट्स, सेकंड थर्ड फोर्थ जो है बहुत ही नजदीक एक दूसरे के, बट जो सोल है और उनके बाद जो द बी स्क्वाड है उनमें लिटरली ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स का डिफरेंस है, तो ये सब उनको कवर करके आगे आना पड़ेगा। बिल्कुल, बहुत ही कठिन, बहुत ही लंबी चढ़ाई है परितोष, और मेन थिंग यार ये है कि हमारा जो मतलब लास्ट में भी अगर कोई आता है तो उसको 70 पॉइंट मिलते हैं, तो ये एक मतलब लाइक उनके लिए एडवाइस वही है यार, मतलब मेन चीज बाकी मजा आया वाले मैच में। और एक जो नेड था वो मैंने देखा, मतलब वो 200 आईक्यू नेड, वो बहुत ही बढ़िया नेड मारा, मतलब वो दोनों लेटे हुए थे। ये मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये 200 आईक्यू नेड क्या होता है परितोष प्लीज? 200 मतलब लाइक गाड़ी का कवर लगाया पहले उन्होंने, अब पता है चैट वाले बोल रहे उसको मालूम ही नहीं कुछ भी, क्योंकि 200 आईक्यू प्लेस जो होता है ना, ये एक पबजी में बहुत ही कॉमन टर्म है। इट्स लाइक बेसिकली जब कोई अच्छा कुछ ऐसा खेल जाता है जो सामने वाला सोच ही ना पाए क्या हुआ, लाइक बैम आउट ऑफ, उसका कैसा नेड, वो बंदा लेटा है दोनों आउट ऑफ नोवेयर उड़ता हुआ ऊपर से चिड़िया आया, इज दैट अ बर्ड, इज दैट अ सुपरमैन, नो इट्स अ लड्डू, बैम फटा खत्म। ओके, नहीं मैंने इसको इस तरह से समझा कि यूजुअली 200 आईक्यू इज कंसीडर्ड एवरेज और बिलो एवरेज इन टर्म्स ऑफ आईक्यू स्टैंडर्ड्स। रियली? एक्चुअली आपकी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो आपकी आईक्यू लेवल जो है, बट यहाँ पे प्लेयर नेम्स जो है टॉप 10 प्लेयर्स, निंजा मॉर्टल का तो ऑब्वियसली नाम लेना बनता है, बटमैन रैपिड पीएच मनु श्राउडी ओमेगा वाइपर। आई एम एक्चुअली रियली सरप्राइज्ड दैट मॉर्टल्स इन रैंक 2, आई वाज थिंकिंग ही टू बी रैंक 1, but then he's still there, he's still on there, rank 1 to ninja aaya hai, abhi dekhiye abhi hamare paas 4 game hai, Ronnie 4 aur game hai, bilkul mortal ne apne mobile phone ko badhiya tarike se garam kar liya hai, wo taiyar ho gaya tha, wo taiyar hai, unko pata hai ki abhi main immortal hai, baki sab mortal hai. Actually we came here in the morning and we spoke to mortal, he's such a calm guy, ekdam chill banda, taiyar hai khelne ke liye, usne kuch like nothing, he's like very cool, he's very ready, ekdam taiyar hai maar peet ke liye, matlab bande ko dekh ke lag raha hai ki aaj ye ladne aaya, ye yuddh ladne aaya banda, ab ye todfod macha ke trophy ghar leke jayega banda, usko shakal dekh ke lag raha hai. Bilkul bilkul, ye absolutely baat aapne bilkul sahi kahi, in fact dekha jaye to yahan pe ab thoda sa mortal ke liye kathinai badh gayi hai, kyunki hua kya hai ki 5 मैचेस में से एक मैच खत्म हो गया है, अब लोगों को पता चल गया है कि ये लड़का उनकी नाक में दम कर देगा। True.
बनती बनाई कश्ती को डुबा देगा। यू नो कैसे होता है, ऐसे टूर्नामेंट से भी होता है, व्हेन यू नो देयर इज अ वेरी नाइस प्लेयर इन फ्रंट ऑफ यू जो बहुत तोड़फोड़ करने वाला है, व्हाट हैपेंस इज जो बाकी टीम्स होते हैं ना, वो लोग उसको टारगेट करते हैं उसको मारने के लिए। मैंने नोटिस किया बहुत जगह, ऐसे इन पीएमएससी आई हैव नोटिस व्हेन समवन इज प्लेइंग लाइक राइट नाउ मॉडल्स प्लेइंग वेरी गुड, आई एम नॉट श्योर लोग करने वाले हैं, बट पीपल डू दैट, पीपल ट्राई टू टारगेट दैट पर्सन और चारों मिलकर उसको घेर के मतलब होता है ये एक्चुअली में होता है। एक्चुअली मॉडल हैज वन लिटिल डिसएडवांटेज ओवर एवरीबॉडी इज मॉडल इज एक्चुअली स्ट्रीमर, वो हर रोज स्ट्रीम करता है और अपनी स्ट्रेटजीज को दिखाता है, सो दैट कुड प्ले अगेंस्ट हिम अगर सामने वाली टीम वो देख कर आ रहा है होमवर्क करके आई हो तो पर यार कुछ भी कर तो नहीं पाया यार करके भी बिल्कुल और बाकी यार मेन थिंग मजा तब आएगा जब हमारा टीपीपी सेनॉक होने वाला है क्योंकि उसके अंदर भाई हमें थोड़ी स्नेकिंग देखने को मिलेगी और जोन जो है जल्दी श्रिंक होगा तो मतलब उसमें लड़ाई जल्दी होगी और बहुत ज्यादा एक्शन देखने को मिलेगा हमें। बिल्कुल तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, शो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं हमारे कुछ टीम से बात हुई तो उस बातचीत को जरा हम देखते हैं। My name is Shivasai and people know me by my in-game name which is FM Zoro and I'm from here from Hyderabad. My name is Vishal Thakur and game name is FM Gunda and I'm from Himachal. I'm the captain and the in-game leader is Clown. मैं मोस्टली स्नाइपिंग का रोल खेलता हूँ क्योंकि दूर बैठ के खेलने में मेरे को ज़्यादा मज़ा आता है और रश भी कर लेता हूँ पर स्नाइपिंग मेरे को ज़्यादा बढ़िया लगती है। मैं फोकस करता हूँ सपोर्ट में, मतलब जब टीम मतलब क्राइसिस में तो मतलब रिवाइव देना एंड सपोर्ट देना टीम को, यही मेरा मेन रोल है। I do a lot of sniping shots which are close to his and my close range is also very good and I give good support to the team. Mera kuch common nahi hai, main situation ke hisab se handle karta hu, matlab agar support ki zarurat hai to support bhi khelta hu, agar sniper ke jo jo team ko to sniper bhi kar leta hu. Vishal aur main to shuru se khel rahe hain, jab se PUBG season 1 aaya tha to hamari team pehle do bore matlab pura lineup tha par wo chhod diya game, to hum dono ne pehle isko alpha se baat kari khelne ke liye kyunki ye badhiya khelta tha, बस रश की प्रॉब्लम है वो सुधार ली इसने और जोरो अभी हमारे दो तीन महीने से खेल रहा है, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है और मेन पॉइंट तो उसका यही है कि पैनिक नहीं होता। हॉटस्पॉट का ये दिक्कत होता है कि बहुत सारी टीम्स आ जाती हैं और कभी कभी लूट ही नहीं मिलती और बिना लूट के मर जाते हैं तो फायदा ही क्या उतरने का, तो इसलिए हम मतलब हॉटस्पॉट के आसपास उतरते हैं ताकि वहाँ से लूट लेकर हॉटस्पॉट पर रश करें और वहाँ थोड़े खेल खेल जाएँ। मेरा हमारा सबसे बढ़िया लगता है रेंजल के बाद क्योंकि उससे ये है कि स्नैक्स नहीं आएंगे और आराम से मतलब मार सकते हो रश कर सकते हो, उसके बहुत टाइम से खेल रहे हैं उसके साथ थोड़ी मतलब ऐसे है कि यादें जुड़ी हुई हैं क्योंकि उसमें खेलने मज़ा आता है और मतलब पीस वीस मतलब सब कुछ जानते हैं रेंजल रेंजल सब इतने क्लोज हो गए इस गेम के बाद, मतलब जो अलग अलग स्टेट्स के जो बंदे आज साथ बैठ के खेल रहे हैं इससे बढ़िया क्या होगा, मतलब बहुत ज़्यादा क्लोज आए हैं पबजी की वजह से। स्पेशली व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, वहाँ एक दूसरे को बस गालियाँ देते हैं अगर एक बार हार जाएँ तो, गलती मोस्टली एक की होती है और पूरी स्क्वाड चली जाती है उस वजह से, ज़्यादातर गलती विशाल की होती है क्योंकि ये हम तीनों रश कर रहे होते हैं ये पीछे होता है लूटर और सेकंड मोस्ट गलती इसकी 300 मीटर लूट रहा है अकेला ही, कोई गोल नहीं कोई कुछ नहीं। एक्चुअली सेमीफाइनल में मेरा परफॉर्मेंस अच्छा था, इससे बेटर था इसलिए शायद उसका गुस्सा भी निकाल रहा। मैं मैसेज देना चाहता हूँ स्क्वाड 99 के बंदे को जो यूज ही चलाता है, भाई तेरा नाम नहीं पता बट तेरे को पक्का खेलूंगा मैं। वी आर फंकी मंकी एंड यू आर गोइंग डाउन। आप सभी का फिर से स्वागत है एनालिस्ट डेस्क पे, ओपो प्रेजेंट्स पबजी मोबाइल इंडिया सीरीज 2019 ग्रैंड फिनाले जीएमसी बालियोगी इंडोर स्टेडियम में। 5 मैच एक मैच ऑलरेडी हो चुका है, धीरे धीरे करके हम फाइनल्स की तरफ बढ़ते जा रहे हैं लेकिन अभी भी जर्नी थोड़ी सी लंबी है, समय है अभी तो समय है। लेकिन तो रॉनी और परितोष आप दोनों की तरफ आते हैं, अभी दोनों के लिए सवाल है, कोई भी जवाब दे सकता है। अब रास्ता जो थोड़ा संकरा होता जा रहा है और एवरी मैच लेटर वो रास्ता और संकरा होता जाएगा। आपकी क्या संतरा हो रहा है मैच? संकरा अच्छा नैरो, संकरा, नैरो। और संतरा हो रहा है तो है। आपकी क्या राय है आने वाले मैचेस के बारे में? परितोष यू होल्ड दैट थॉट मैं तो भूल जाएगा
नहीं मैं याद दिलाएगा, लेकिन अभी मैं याद दिलाता हूँ, हम एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद हम आएंगे तो वापस से चर्चा चालू होगी। It's 2019, and PUBG Mobile's Royale Pass Season 5 is underway. This season, it's all about rivalry. If you're all about guns blazing and offensive play, Team Force is for you. But if you are all about stealth, camouflage, and silent eliminations, you belong to Team Shadow. The choice is yours. In Royale Pass Season 5, PUBG Mobile offers a variety of exclusive items just like last season. And now, we have added two mythic quality items. A Roaring Dragon set and a Dragon Hunter set are available in the ultimate prize pool. When you reach level 100 in Royale Pass Season 5, you will be able to select one mythic quality outfit set. If you want to own both mythic quality outfit sets, you can redeem the other mythic quality outfit set by using Royale Pass points in the in-game store. The best Royale Pass items ever are waiting for you. Not to mention, the amount of unknown cash you spend on this season's Royale Pass will be slowly rewarded back to you as you level up. When you reach level 100, you will have enough to purchase next season's Royale Pass. The return on investment is still 100%. Royale Pass, you deserve it.